session today. Today we would be having a 2-hour session that will be divided in 1.5 hour, 1 hour 40 minutes generally, where our trainer Mr. Anudesh Sachan would be speaking about on billing and estimation, especially on buildings. So he has been there since quite some time with us, and he has trained more than 2,000 people with us, students and working professionals both. And he has been highly rated, more than 4.5 out of 5 throughout his career with us. So I'm thankful that he has joined today for this session. And I'm also thankful to all of you. Just on the first note, that we do not expect all of you to question on the first 1.5 hour something, but there would be some gap perhaps that the trainer would certainly let you know as we move ahead. And today's session would be a mix of Hindi and English. So that a lot of you, since this course, this batch is of a combination of Hindi and English. So that would be the process. And the last thing, ProTrainee is a IIM Ahmedabad CIIE funded startup, which has been focused on upskilling of construction professionals and students online. For the last 1.5 years, we have trained more than 9,000 working professional students pan across India. We have ISO certificates and verification from NITI Aayog and everything. So that's been our background. So I hope you would have a great evening full of learning with us. And we hope that you would be supporting us. If you have any questions, please keep us posted on the chat. And if you have any questions, at the end, there will be stipulated time when you can ask your questions by unmuting yourself. Thank you, everyone, for joining. We hope this session will be great for you. Over to you, sir. Hey, can you guys hear? I'm not getting the voice. Yes, sir, you're audible. Okay. So I guess I can start, right? Yes, sir, I've already done. Yeah, you can start. Right. Okay, thank you. All right, good evening, everyone. And today we'll be discussing about, topics like basics about the quantity estimation, bar bending schedule, how billing process works and all. So within these 2 hours, we'll be focusing on these topics mainly, right? We'll discuss Right. So we'll be discussing about how the layout process works, right? How to do the layout at site, quantity estimation of foundation part, right? According to the IS code 1200, preparation of BVS of foundation work, right? And we'll be discussing out different documents, SOR and bill of quantities. Now moving towards the billing part, we'll be discussing about what are RA bills, what is mobilization advance, and how the material reconciliation and all these stuff works, right? So we'll have a brief understanding how actually all these things work, how to estimate with the help of drawings, how to do the bar bending schedule with the help of drawings you get, right? And even though before all these things, the very important thing for every engineer is how to do the layout at site, right? Because that's going through the very first process. That's where you start. So we'll be looking on like how to do the layout work, because generally what happened is like when you join any of the organization, all these things are already happened, right? Maybe sometime you'll not get a chance to be the part of layout, right? When the layout was happening. So we'll be looking into that thing. Then we'll slowly move towards the quantity estimation, bar bending schedule, and we'll be discussing about different documents and, you know, RA bills, mobilization and material reconciliation and all this stuff, right? So let's, guys, start the session. Excuse me, sir, sorry to interrupt. You can use both of the language, like English and Hindi both, as some of them are requesting for Hindi as well and English also. So you can use both. All right. So guys, ye topics hain jo hum aaj discuss karne wale hain, right? From the starting. हम डिस्कस करेंगे कैसे एक लेआउट परफॉर्म करते हो आप. अगर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है, यू विल गेट सर्टेन इन्फॉर्मेशन कि आपका जो प्लॉट है, राइट, वो रोड से इतनी डिस्टेंस पे है. यू विल गेट सम बेंचमार्क कि यार ये बेंचमार्क है, यहाँ से इस डायरेक्शन में इस दूरी पर मेरा प्लॉट है,
तो कैसे उसका लेआउट कर रहा है राइट, ताकि जा करके आप वहां पर फाउंडेशन का काम कर सको, कॉलम का काम कर सको, अपनी जमीन किस तरीके से आपको मार्क करनी है वो चीज हम सीखेंगे लेआउट वर्क में। उसके बाद हम मूव करेंगे कि ड्रॉइंग्स की हेल्प से हाउ टू डू द क्वांटिटी एस्टिमेशन, ठीक है, किस तरीके से क्वांटिटी एस्टिमेशन करते हो आप, कैसे फिर उसका बीओक्यू प्रिपेयर करते हो, साथ ही साथ रेनफोर्समेंट का एस्टिमेशन जो पार्ट होता है दैट इज कॉल्ड एज बार बेंडिंग शेड्यूल, उसको किस तरीके से करते हो विद द हेल्प ऑफ ISO 1200। ISO 1200 क्या कहता है, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है, और वाइल अगर आप देखोगे कि एस्टिमेशन क्या है, जस्ट अ सिंपल थिंग राइट, आप कैलकुलेट कर रहे होते हो एरिया वॉल्यूम निकाल रहे होते हो, बट देयर इज अ कोड फॉर दैट टू, ISO 1200 दैट इज mode of measurement, right? So, uske bahut sare, you have 28 parts, right? For different kinds of work. So, you need to understand how the things work according to the IS code. Kya cheeze hain jo aapko mind pe rakhni hai while doing the estimation. Then we will move towards the document like SOR, bill of quantity. There are a lot of other documents as well which are involved in this process. Jab aap quantity estimation kar rahe ho to, billing kar rahe ho to, rate analysis kar rahe ho to. So, for this time, is 2 ghante mein jo hum cover karne ja rahe hai, वो ये 2 डॉक्यूमेंट्स के बारे में जानकारी लेंगे कि होता क्या है, फिर हम बिलिंग में मूव करेंगे और पढ़ेंगे कि आरए बिल क्या होता है राइट, रनिंग अकाउंट बिल किसको बोलते हो आप, मोबिलाइजेशन एडवांस क्या होता है, मटेरियल रिकंसिलेशन क्या होता है। ऑलराइट, सो लेट्स स्टार्ट द गाइस विदाउट वेस्टिंग एनी फर्दर टाइम। नाउ ऑलराइट गाइस, सो वेरी फर्स्ट थिंग इज लेआउट, ठीक है, सेंटर लाइन लेआउट। अगर मैं लेआउट की बात करता हूं तो मैं बोलता हूं सेंटर लाइन लेआउट, हाउ टू डू द लेआउट राइट। तो एक अगर मैं आपसे बताना चाहूं कि लेआउट करके आप करोगे क्या, सो फाइनली जो हमारा आउटकम होने वाला है, जो हमारा गोल है वो क्या होने वाला है, वो गोल होने वाला है कुछ ऐसा हम अपने प्लॉट में जाकर के मार्किंग कर दे राइट, ताकि हमको क्या मिल जाए, हमको एक आउटलाइन मिल जाए कि कहां पर मेरा प्लॉट स्थित है ना, उसके बाद कहां पर मुझे फाउंडेशन के लिए ट्रेंच खोदना है, कहां पर मेरी कॉलम की प्लेसिंग होती है राइट, ये सारी चीजें मुझे मार्क कर देनी है साइट पे जा करके राइट। बट ये चीज देखने में अभी सिंपल लग रही है, बट जहां पर चैलेंजिंग आएगा आपके लिए वो आएगा क्या, कि लेट सपोज कि मैं अगर आपको बोलता हूं कि द साइज ऑफ माय प्लॉट इज 15x10, ओके दिस इज द साइज ऑफ माय प्लॉट, और मैं आपको एक सिंपल सा हिंट देता हूं दैट दिस इज द रोड राइट, और यहां से मैं अगर आपको एक बेंचमार्क दे दू लाइक दिस इज द पोजिशन राइट, एंड फ्रॉम दिस पोजिशन the depth of my plot is 4 meter, right? I have given you this information. अब इस information के साथ साथ मैं बोलता हूं कि मुझे ये plot की layout करके बता दो, just go and do the marking. Now, how you will do, right? कैसे करोगे आप, ठीक है? तो एक जो हमारे दिमाग में अप्रोच आती है कि यार हम यहां पर जाएंगे और 4 meter का ऐसे इस तरीके से एक लाइन खींच देंगे राइट, और उस डेप्थ से मुझे एक ये पॉइंट मिल जाएगा एंड देन फाइनली आई जस्ट ड्रॉ इट 10x15। बट द चैलेंज इज ये लाइन खींचना हमारे लिए चैलेंज है, बिकॉज फ्रॉम अ पॉइंट, अगर आप बेसिक मैथमेटिक्स पढ़ते हो जो आपने 11th 12th में पढ़ के रखी है, कि एक सर्टेन पॉइंट आप इनफाइनाइट लाइन्स क्या कर सकते हो, ड्रॉ कर सकते हो राइट। सो द चैलेंज इज हाउ यू विल गेट दिस 90° एंगल, this could also be the 4 meter line, this could also be the 4 meter line and so on right, jitni bhi line is point se hokar ke jayengi sari kya hongi 4 meter hongi correct, to ye hamare liye challenge hai. To ab yahan par bahut sare method hote hain correct, there are certain methods right, aap gunia method use karte ho theek, aap yahan par pythagoras theorem basically laga rahe hote ho kisi bhi method se right, jo bhi aap method 3 4 5 aur gunia method use karte ho, they are all what, फाइनली आप पाइथागोरस थ्योरम ही लगा रहे हो तो किसी ना किसी तरीके से है ना। तो ये सारी चीजें जो आप करोगे ठीक है, उससे आपको 90° का एंगल मिलेगा राइट। अगर आप बोलते हो 3 4 5 फाइनली आप कर क्या रहे हो तो राइट 3² + 4² राइट, अगर अंडर रूट, तो अगर आप इसको सॉल्व कर रहे हो तो क्या निकलता है मेरे पास, अंडर रूट 25 विच इज फाइनली इज वॉट 5 करेक्ट। तो ये भी आपने पाइथागोरस थ्योरम ही लगा दी। सो I need to understand the concept कि इस चीज को अचीव करने के लिए जो थ्योरम यूज आएगी वो होगी पाइथागोरस थ्योरम, बस इतना मुझे पता होना चाहिए, और उसके बाद मुझे किसी भी इंस्ट्रूमेंट की जरूरत नहीं है, आई डोंट नीड एनी इंस्ट्रूमेंट राइट गाइज, मुझे सिर्फ और सिर्फ क्या चीज की जरूरत है, एक मेजरमेंट टेप की जरूरत है एंड आई विल बी एबल टू मार्क ऑल दीज थिंग्स है ना। अब मैं यहाँ पर जो लाइन खींचूंगा वो मेरी क्या होगी, 90° की लाइन होगी। तो इसको परफॉर्म कैसे करना है, लाइक देयर आर सिंपल स्टेप्स
है ना, जो मैं करूंगा एंड आई विल गेट माय रिजल्ट, राइट। तो जो लाइन ड्रॉ होगी वो मेरी 90 डिग्री की लाइन ड्रॉ होगी। मुझे ना ऑटो लेबल मशीन की जरूरत है, ना मुझे गुनिया की जरूरत है, मुझे किसी भी चीज की जरूरत नहीं है। आई जस्ट ओनली नीड मेजरमेंट टेप और पाइथागोरस थ्योरम, राइट। तो अगर मैं पाइथागोरस थ्योरम की बात करता हूँ, तो ये मेरा हाइपोटेनस है, ये मेरा बेस है और ये मेरा परपेंडिकुलर है। तो ये क्या कहता है कि हाइपोटेनस इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ पी स्क्वायर व्हिच इज माय परपेंडिकुलर प्लस बी स्क्वायर बेस का स्क्वायर, राइट। तो ये चीज है जो मेरी पाइथागोरस थ्योरम बोलती है, करेक्ट। नाउ आई नो ऑल दीज थिंग्स, राइट। मेरे पास पी है जो कि है 15, मेरे पास बी है जो कि है 10, राइट, और मेरे पास हाइपोटेनस भी है। यहां से मैं इस तरीके से निकाल सकता हूं सेम इसी प्रोसेस से। अब अगर यहां की बात करता हूं, फर्स्ट ऑफ ऑल आई नीड दिस पॉइंट, ये पॉइंट मुझे चाहिए, राइट। अगर मैं इसको बोल देता हूं ए और इसको मैं बोल देता हूं बी और इस पॉइंट को मैं बोल देता हूं सी, तो ये जो ट्रायंगल फॉर्म हो रहा है ए बी सी, यहां से ये 90 डिग्री का एंगल है, सो आई नीड टू मार्क दिस सी पॉइंट फर्स्ट ऑफ ऑल। इसको किस तरीके से हम करेंगे, है ना, ये हमारे लिए क्या है, चैलेंजिंग है, ऑलराइट। तो ये डिस्टेंस जो ए से बी है, राइट, ये मेरे पास कितनी है 10 मीटर, राइट, और ये बी से जो सी है ये मेरे पास कितनी है 4 मीटर, है ना। मुझे डेप्थ पता है फ्रॉम दिस बेंचमार्क, फ्रॉम दिस रोड द डेप्थ ऑफ द प्लॉट इज 4 मीटर। नाउ आई हैव दीज टू डायमेंशन। नाउ इफ आई वांट टू फाइंड आउट ए सी, राइट, ए सी अगर मुझे निकालना है, आई विल यूज दिस थ्योरम, राइट, और इस थ्योरम से मैं ए सी निकाल लूंगा विच इज वॉट 10.77। ये जो 10.77 आ रहा है ये क्या है, ये मेरा ए सी है विद द हेल्प ऑफ पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। अब इसको किस तरीके से यूज करना है वो देखना है हमें, राइट। वी नीड टू अंडरस्टैंड हाउ टू यूज दिस। I'll erase all this. But the simple thing what you need to do is, आपको यहाँ A point पे एक nail गाड़ दे रही है, ठीक है? You'll just mark, आप यहाँ पर एक nail रख दोगे, ठीक? और दूसरी nail यहाँ पर रख दोगे, ठीक है? अब आपके पास एक measurement tape था, मैं कुछ इस तरीके से उसको measurement tape को open कर लेता हूँ, ठीक है? अब मैं बोलूँगा ये 10.77 है, right? So मैं मानता हूँ कि यहाँ पर ये मेरा 10.77 मेजरमेंट आ रहा है, ठीक है। उसके बाद दिस इज व्हाट, दिस इज 4 अगेन, सो नाउ दिस इज अगेन 4, राइट, फ्रॉम हेयर टू हेयर, सो दिस इज फाइनली व्हाट 14.77, राइट, इस तरीके से। अब मुझे करना क्या है, ये वाला पॉइंट मुझे ए पे रख देना है, आई विल गो एंड मार्क दिस एज एन ए। ये 14.77 जो है ये पॉइंट मुझे बी पे रख देना है, राइट। तो ए मैंने यहां पर रख दिया, बी मैंने यहां पर रख दिया, तो मेरा कुछ जो टेप है वो इस तरीके से फ्री फ्लोट हो रहा है, ठीक है, इस तरीके से। ये वाला जो कॉर्नर वाला पॉइंट है मेरा, ये बीच वाला जहां पर 10.77 आ रहा है, राइट, अभी ये मेरे पास फ्री पॉइंट है। नाउ व्हाट आई विल डू, आई विल जस्ट स्ट्रेच दिस टेप इन सच अ वे कि ये जो 10.77 वाला पॉइंट था ये सी पे जाकर के मैच करे। दिस इज हाउ आई विल ट्राई टू स्ट्रेच दिस टेप। ये जो टेप होगा कुछ इस तरीके से शेप लेगा, राइट, ये सी पॉइंट होगा यहां पर, ये ए पॉइंट होगा और ये मेरा बी पॉइंट होगा, करेक्ट, दिस वन 14.77। उसके बाद जो बचा हुआ टेप है उसकी मुझे जरूरत नहीं है, मैंने इसको ए पे फिक्स कर दिया, इसको बी पे फिक्स कर दिया, और ये जो फ्री पॉइंट था मेरे पास, आई विल ट्राई टू स्ट्रेच एंड मार्क इट हियर। अब आप बोलोगे कि कैसे मार्क करूंगा, मुझे तो सी पॉइंट पता ही नहीं है, राइट, मेरा जो गोल है वो क्या है, मुझे सी पॉइंट पता करना है, करेक्ट। तो जब आपने ए में मार्क कर लिया, आपने बी पे मार्क कर लिया, तो सिंपल थिंग आपको जो करना है, यहां से स्ट्रेट अवे मूव करते हुए जाना है, और तब तक जाना है, ठीक है, जब तक कि जो इसका ये वाला पार्ट है, दिस एसी, ये टाइट होना चाहिए, एंड दिस शुड बी स्ट्रेच, राइट, प्रॉपरली स्ट्रेच एंड प्रॉपरली स्ट्रेट एंड टाइट, राइट। इसी तरीके से ये भी एकदम स्ट्रेट एंड टाइट होना चाहिए, करेक्ट। जब आप इस स्टेज को अचीव कर लोगे कि इनमें से दोनों जो भी हमारे विंग्स है, या आप बोलो जो भी दो पार्ट हैं, ये ए सी एंड दिस सी बी, दे शुड बी स्ट्रेट एंड टाइट, राइट। जैसे ही आप इस स्टेज को अचीव करोगे, ऑटोमेटिकली ये जो एंगल बन रहा होगा ये 90 डिग्री का बन रहा होगा। अगर इसमें से कोई एक भी पॉइंट आपका लूज होता है, राइट, इमेजिन करो अपने माइंड पे कि अगर ये पॉइंट एक भी, मान लो ये बी सी था आपका, ये लूज है, या मान लो ये स्टेज है ये लूज है, आपका पॉइंट यहां पर आ रहा है,
तो क्या होगा, अगर आपका पॉइंट यहां पर आएगा तो आपका ये वाला जो साइट है सीबी, ये तो टाइट होगा बट ये लूज होगा, करेक्ट, ये लूज होगा। इसका मतलब ये जो लाइन है एसी, ये इस बार बड़ी है, और लूज तभी होगा जब आपका ये पाइथागोरस थ्योरम को सेटिस्फाई नहीं कर रहा होगा। अगर आप देखोगे कि ऐसा ट्रायंगल बन रहा होगा तो ऑटोमेटिकली एसी विल बी बिगर, और एसी अगर बड़ा है तो ऑब्वियसली यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल नहीं बन रहा है। 90 डिग्री का एंगल तभी बनेगा जब ये दोनों की दोनों जो पॉइंट है एसी एंड सीबी, ये एकदम टाइट और स्ट्रेच्ड होंगे, करेक्ट। तो आपको सिर्फ यहां पर रखना है मेजरिंग टेप, यहां पर रखना है और स्ट्रेट अवे मूव कर जाना है, जहां पर भी आपको फुल स्ट्रेच्ड एंड टाइट मेजरमेंट मिलती है, यू जस्ट स्टिक अ नेल देयर और आप समझ जाओ कि वो 90 डिग्री का पॉइंट है। आपको कुछ भी अलग से किसी भी इंस्ट्रूमेंट को यूज करने की जरूरत नहीं है। होप इट इज क्लियर टू एवरीवन, राइट, ये सारी चीजें क्लियर है सबको, राइट। तो ये सिंपल सा फंडा था मेजरमेंट करने का, आपको सी पॉइंट मिल गया, और ऐसे ही जब आपको एक बार सी पॉइंट मिल गया, उसके अलावा जितने भी इस आपको प्लॉट में अब जितने भी पॉइंट दिख रहे हैं, आप सेम तरीके से पाइथागोरस थ्योरम का यूज कर सकते हो। नाउ यू हैव गॉट दिस पॉइंट, ठीक है, स्ट्रेट अवे यहां से आप सेम इसी तरीके से इस साइड से भी पाइथागोरस थ्योरम का यूज कर सकते थे लाइक दिस, राइट, एंड यू विल अचीव दिस पॉइंट आल्सो। आपको ये भी पॉइंट मिल गया, ये भी पॉइंट मिल गया, राइट, उसके बाद आपके पास ये डायगोनल भी आप निकाल सकते हो, एंड वंस यू विल गेट दिस डायगोनल यू कैन इजिली पुट द पाइथागोरस थ्योरम हियर, राइट, और आप इन पॉइंट्स को भी निकाल सकते हो। इस तरीके से आपको ये चारों के चारों पॉइंट्स मिल गए, राइट, करेक्ट, ये चारों पॉइंट्स आपको मिल गए। तो आपका जो सबसे हार्ड वर्क था कि मुझे जब भी मैं लेआउट कर रहा हूँ तो ऐसा ना हो कि मैं किसी और की जमीन में, किसी और के लैंड में जा करके अपने प्लॉट की मार्किंग कर दे रहा हूँ, राइट। तो ये चीज थी जो सबसे इंपॉर्टेंट थी, जिसका आपको ख्याल रखना होता है, तो उस चीज से आप बच गए। अब नाउ यू हैव जस्ट सेट अ बाउंड्री फॉर योर सेल्फ, राइट, आपने अपने लिए बाउंड्री बना ली। उसके बाद जो इस तरीके की हमारी जो भी फुटिंग की साइज दी होगी हमें, राइट, 500 by 500, 500 by 250, जो भी फुटिंग की साइज होगी और जो भी कॉलम के साइज होंगे, दे आर इजी फॉर मी, राइट। उसके बाद आपको इस तरीके से ड्राइंग भी मिलती है, सेंटर लाइन ड्राइंग, राइट। आई विल सी, राइट, इस तरीके से आपको सेंटर लाइन ड्राइंग मिलती है, और इस सेंटर लाइन ड्राइंग में आपको ये सारी मार्किंग होती है, इसको आप बोलते हो ग्रिड लाइन, 1, 2, 3, 4 एंड हेयर ए बी सी डी लाइक दिस। सो नाउ यू विल स्टार्ट मेजरिंग फ्रॉम हेयर, अगर इस कॉर्नर से इस वन की जो डिस्टेंस है दैट इज 1100, सो सिंपली वॉट यू विल डू, राइट, यू विल पुट योर टेप हेयर, राइट, एंड यू विल मार्क आफ्टर 1100, ठीक है, तो आपको ये ग्रिड लाइन मिल जाएगी। इसी तरीके से आपको ये सारी की सारी ग्रिड लाइन क्या करनी है, ये सारी की सारी ग्रिड लाइन आपको मैच करानी है, राइट, इस तरीके से ये सारी ग्रिड लाइन आप मैच करा लोगे, इन अ सेम वे यहां पे भी आप मैच करा लोगे, और आपको इस तरीके से ये ग्रिड लाइंस को मैच करा देना, यू विल गेट द सेंटर, ठीक है, आप जहां पे भी आपकी ये सेंटर लाइन मैच हो रही होंगी, कट कर रही होंगी, क्रॉस कर रही होंगी, यू विल गेट द सेंटर्स। नाउ इफ यू हैव गॉट दीज सेंटर्स, नाउ दिस फाउंडेशन फुटिंग का और कॉलम का जो आपका मेजरमेंट था या मार्किंग थी वो इजी हो गई। इफ दिस इज 500 by 500, राइट, सिंपली व्हाट यू नीड टू डू इज आपको यहाँ पर खड़े होना है, राइट, और यहाँ से 250 में इस ग्रिड लाइन पे मार्किंग कर देनी है, इन अ सेम वे यहाँ पे भी 250 में मार्किंग कर देनी है, यहाँ पे भी मार्किंग कर देनी है और यहाँ पे भी मार्किंग कर देनी है। यू हैव गॉट द क्लोज बाउंड्री, राइट, फाइनली आपको क्लोज बाउंड्री मिल गई। आप इस तरीके से यहाँ से चूने से मार्किंग कर दो, यहाँ पे चूने से मार्किंग कर दो, यहाँ पे भी मार्किंग कर दो और यहाँ पे भी मार्किंग कर दो, करेक्ट, यू विल गेट दिस फाउंडेशन पोर्शन, राइट, जहां पर भी आपको फाउंडेशन के लिए ट्रंच खोदना था, इसी तरीके से आप कॉलम के लिए भी आपको मिल जाएगा, राइट। तो ये एक सिंपल सा तरीका था, और भी जो डिफरेंट सिनेरियोज है, डिफरेंट केसेस है, वो हम आगे पढ़ेंगे कि लेआउट में और कौन से केस बन सकते हैं हमारे पास, बट ये आपको एक सिंपल सा डेमोन्स्ट्रेशन था कि आप किस तरीके से लेआउट कर सकते हो, पाइथागोरस थ्योरम का यूज इजली कैसे कर सकते हो, राइट, इफ यू डोंट हैव एनी इंस्ट्रूमेंट, राइट, अगर आपको 3, 4, 5 समझ में नहीं आता है, गुनिया का यूज नहीं करना आता है, या आपके पास अवेलेबल नहीं है, यू जस्ट हैव मेजरमेंट टेप, हाउ यू कैन डू द लेआउट, ठीक है, सिर्फ एक मेजरमेंट टेप से आप सारी चीजें कर सकते हो। नाउ मूविंग अहेड टू द नेक्स्ट पार्ट, लेआउट हमने देख लिया, उसके बाद हम आगे बढ़ रहे हैं, राइट, एस्टिमेशन में, राइट, आई विल टेक ऑल द क्वेश्चंस आफ्टर,
covering the parts. तो estimation में बढ़ रहे हैं हमारे पास, we have two projects, right, जो हम आगे आने वाले course में भी use करेंगे, right, this is one project, ठीक है, and then we have this also one project, right. So one you will be doing as a case study and one will be studying throughout the session, right. तो अभी के लिए हम ये वाला पार्ट लेकर के चलते हैं. दिस इज हाउ द सेंट्रल लाइन ड्राइंग लुक्स लाइक, ठीक है. डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियो में डिफरेंट डिफरेंट तरीके की दिख सकती है. डिपेंड्स कि जो सामने वाला इंजीनियर है वो किस तरीके से उसे ड्राफ्ट करता है. अब यहाँ पर देखोगे तो इस तरीके से आपको लेआउट देखने को मिल रहा है, सेंट्रल लाइन लेआउट, और यहाँ पर देखोगे कुछ इस तरीके से देखने को मिल रहा है. सो इट्स टोटली डिपेंड्स, राइट. इट शुड बी रीडेबल और आप उससे वैल्यूज फाइंड आउट कर पाए, ये आपका मेन लक्ष्य होना चाहिए, राइट. तो ये हमारे पास सेंट्रल लाइन ड्रॉइंग है. यहाँ पर आप देखोगे तो आपको ग्रिड लाइंस दी हुई हैं, जो आपके फाउंडेशन के डायमेंशन हैं, कॉलम के डायमेंशन हैं, वो यहाँ पर मेंशन है, राइट. तो अभी के लिए जो हम चीज पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं कि मुझे अगर फाउंडेशन पार्ट का एस्टिमेशन करना है तो कैसे करना है, राइट. बट बिफोर मूविंग इन टू दैट पार्ट, कुछ चीजें हैं जो हमारा आईएस कोड कहता है 1200 मोड ऑफ मेजरमेंट फॉर द अर्थ वर्क, उस पर हम एक बार नजर डाल लेते हैं कि क्या क्या चीजें हैं, राइट. सो विल गो बैक टू द शीट. Alright. तो अगर मैं अर्थवर्क की बात करता हूं, ठीक है, तो मेरे पास there are different types of earthworks, right, जो कि define है हमारे SOR में भी, ठीक है. ये सारी चीजें रिवाइज हुई और इस तरीके से इनको फाइनली क्या किया गया, सेट किया गया कि अगर आपका जो एक्सकवेशन है वो हो रहा है 150 mm डेप्थ तक, राइट, सो दैट विल बी कंसीडर्ड एज सरफेस ड्रेसिंग. उसको आप सरफेस ड्रेसिंग का नाम दोगे, जिस पे आप सिंपल सा वेजिटेशन रिमूव करते हो, ग्रास वगैरह रिमूव करते हो. अगर जो आपके एक्सकवेशन की डेप्थ है, राइट, वो 300 mm डेप्थ तक चली जाती है, ओके, तो आप उसको सरफेस एक्सकवेशन का नाम दोगे. इसी तरीके से अगर आप मास एक्सकवेशन कर रहे हो तो दैट विल बी कंसीडर्ड एज रफ एक्सकवेशन. Excavation is overs areas, ये भी एक category है. Excavation is cable, trenches and pipe, ये भी अपने आप में एक category है. ये सारी चीजें कहाँ पर देखने को मिलती हैं, right? If you'll go and you'll look into this SOR document, जिसको हम आगे देखेंगे भी, तो यहाँ पर ये सारी चीजें define है, ठीक है, कि surface excavation, surface dressing क्या हो गई मेरे लिए, ठीक है. यहाँ पर जो हमने अभी just पिछली side में देखा, we have seen that like there has been certain depth decided, right, ki agar itni depth tak excavation ho raha hai, you'll called as surface dressing, hai na. To jo uska kaam karne ka aapko paisa milega, billing hogi, wo ek alag amount se milegi. Agar aapki jo depth hai wo increase hoti hai, that will come under the surface excavation part. Wo jo aapki depth hogi us pe kaam karne ke liye aapko alag paisa milega. Isi tarike se har ek kaam ko karne ke liye aapke paas different different amounts होते हैं जो आपको billing में मिलते हैं हर एक काम को करने के लिए, जिसको हम आगे भी देखेंगे. लेकिन अगर आप यहाँ पर भी देखते हो, in this 1.4 and 1.5, you have cleaning jungle including uprooting of rank vegetation, grass, brushwood and all, right? Up to 30 centimeter measured at a height of 1 meter above ground level. ये girth है, right? This is the girth. At a distance of 50 centimeter. तो cleaning of jungles and all, इन ये सारे जो केसेस है हमारे पास, उसका हमको 3.70 पर स्क्वायर मीटर का रेट मिल रहा है, राइट, टू डू दिस क्लीनिंग, राइट. इस तरीके से क्लीनिंग ग्रास एंड रिमूवल ऑफ द रबिश अप टू अ डिस्टेंस ऑफ 50 मीटर आउटसाइड द पेरिफेरी ऑफ द एरिया क्लीन्ड. अगर आप ये काम अचीव कर रहे हो, अगर आप ये काम कर रहे हो, ठीक है, क्लीनिंग ऑफ ग्रास एंड रिमूवल ऑफ रबिश, और उसको जा करके जो भी क्लीनिंग वाला एरिया था आपको, वो आप उससे बाहर 50 मीटर की दूरी पर जाकर के फेंक रहे हो, डंप कर रहे हो उस चीज को, तो दिस इज द रेट विच हैज बीन गिवन. इसी तरीके से जो आप पेड़ काटते हो, फॉलिंग ऑफ ट्रीज, ठीक है, तो वो डिपेंड करता है गिर्थ पे. तो गिर्थ इज समथिंग कि ये आपका ग्राउंड लेवल है, राइट, इसके ऊपर आपके पेड़ का तना है, राइट, जो इसका आपका डाया आएगा, सॉरी सरकमफेरेंस आएगा, ओके. इस सरकमफेरेंस को आप मेजर करोगे, राइट, एंड दिस इज कॉल्ड एज गिर्थ. सो इफ योर गिर्थ फॉल्स बिटवीन दिस, यू विल गेट this much amount of money, right, एक ट्री को कट करने का. इसी तरीके से जो आपकी गिर्थ है वो 60 सेंटीमीटर से 120 सेंटीमीटर के बीच में आती है, you'll get this amount and so on, right. So there are different topics in earthwork, different description has been given, and looking into the description, looking into the scenario, जो भी आपको BOQ में दिया होगा उसके हिसाब से आप अपने काम को करते हो और उसी हिसाब से आपकी billing होती है. We'll discuss about these parts. Now, moving ahead, जब हम earthwork की बात कर रहे हैं तो
हम इन पॉइंट्स को समझना हमारे लिए काफी ज्यादा इजी हो इम्पोर्टेंट हो जाता है राइट right? कि हम एक्सकवेशन करते हैं. अभी आप थोड़ी देर पर देखोगे, इफ आई विल गो बैक टू ड्राइंग जस्ट फॉर वन मिनट. ओके, दिस इज माय ड्राइंग राइट. और यहां पर मुझे क्या करना है, इसका क्वांटिटी एस्टिमेशन करना है राइट right? तो अगर मैं साइट क्लीनिंग एक्टिविटी को एक मिनट के लिए छोड़ दूं राइट right? तो मेरे पास इस तरीके से मेरा ये सेक्शन दिखता है राइट. आई हैव दिस ट्रेंच, ठीक है, यहाँ पर मेरे लिए फाउंडेशन का ट्रेंच खुदा हुआ है, इसके अंदर मैंने फाउंडेशन बनाया हुआ है राइट. तो माय क्वेश्चन इज कि जो आपके पास फाउंडेशन का साइज है, दीज आर द फाउंडेशन साइज है ना, F1 और F2 की अगर मैं बात करता हूँ तो 1800 बाय 1800, 1500 बाय 1500 राइट. ये मेरे डायमेंशन है राइट. तो ये डायमेंशन है मेरे पास ऑलराइट. और तो मुझे जो ट्रेंच है ठीक है, उसकी लंबाई और चौड़ाई कितनी रखनी है, क्या इसके बराबर होगी राइट. ये एक क्वेश्चन है जो मेरे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है. सो द थिंग इज, ये जो फाउंडेशन है आपको जो इसका डायमेंशन दिया हुआ है 1800 बाय 1800 राइट, आपका जो ट्रेंच होगा ये इससे ज्यादा होगा करेक्ट. दिस इज द थिंग विच यू नीड टू अंडरस्टैंड. आप यहां पर अगर देखोगे इस इमेज में, अगर आप देख पा रहे हो, ये एक्स्ट्रा स्पेस लीव किया गया. ये एक्स्ट्रा स्पेस लीव क्यों करते हैं राइट ये सारी चीजें समझनी हमारे लिए जरूरी है. इसलिए हम पहले पीपीटी पे चलेंगे और देखेंगे कितना आप एक्स्ट्रा छोड़ सकते हो, क्यों छोड़ते हो, और ऐसे ही कुछ और रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं राइट, उनके बारे में पढ़ेंगे और वापस से आएंगे यहाँ पर और एस्टिमेशन को कंटिन्यू करेंगे राइट. सो आई विल गो बैक अगेन हियर ऑन दिस पार्ट. तो सवाल ये उठता है कि मेरे पास फाउंडेशन का कुछ साइज था, मैंने जैसे पहले देखा, मैंने बोल दिया 1800 बाय 1800, ये मेरे पास फुटिंग का साइज था मेरा राइट, लेंथ इनटू विड्थ करेक्ट. सो जो ट्रेंच होगा मेरा, उसमें मुझे एक्स्ट्रा स्पेस लीव करना है. एंड दिस एक्स्ट्रा स्पेस इज फॉर व्हाट राइट. सो द फर्स्ट रीजन इज व्हाट, वर्केबिलिटी. जो मेरी लेबर काम करेगी उसके लिए मुझे वर्केबिलिटी भी बढ़ानी है. ऐसा होना चाहिए कि यार यहाँ पर लेबर जा सके और काम कर सके राइट वो एक रीजन है. दूसरा रीजन क्या है, मुझे शटरिंग भी तो प्रोवाइड करनी है ना. मैं यहाँ पर इस पार्ट में शटरिंग भी प्रोवाइड कर रहा हूँगा, तो अगर मैं ये स्पेस ही लीव नहीं करूंगा, अगर मैं यहां से अपने ट्रेंच को खोद देता राइट, तो मैंने शटरिंग कहाँ पे प्रोवाइड की होती करेक्ट. तो मुझे दूसरा जो ख्याल रखना है वो ये है कि मैं शटरिंग प्रोवाइड करनी है मुझे, दैट्स व्हाई आई नीड टू लीव स्पेस एज वेल राइट. थर्ड पॉइंट व्हाट कुड बी, थर्ड पॉइंट इज दिस इज कॉन्क्रीट गाइज राइट, एंड दिस इज सॉइल. ये जो आप गड्ढा यहाँ पर खोदोगे अल्टीमेटली वो सॉइल है, और जो आपने कॉन्क्रीट का यहाँ पर कास्ट किया हुआ है फुटिंग, दैट इज कॉन्क्रीट. सो इफ देयर विल बी नो स्पेस, देन अल्टीमेटली व्हाट विल हैपन, सॉइल एंड कॉन्क्रीट विल कम इन टू कॉन्टेक्ट. एंड उससे क्या होगा कि कॉन्क्रीट जो है वो सॉइल के कॉन्टेक्ट में नहीं आना चाहिए, थ्रू आउट एंटायर कंस्ट्रक्शन प्रोसेस नहीं आनी चाहिए राइट. इसीलिए आप जगह जगह पर पीसी दे देते हो और बाकी सारी चीजें करते हो जो हम आगे पढ़ेंगे राइट. अगर आती है तो वाटर सीमेंट रेशियो ड्रॉप होगा, जो आपकी स्ट्रेंथ है कॉन्क्रीट की वो लूज होगी करेक्ट, वो कम होगी, वो डिक्रीज होगी. दैट्स वाई वी शुड ऑलवेज एंड ऑलवेज ट्राई कि कहीं पर भी सॉइल और कॉन्क्रीट का कॉन्टेक्ट ना हो. इस कारण से हम क्या करते हैं, ये एक्स्ट्रा स्पेस लीव करते हैं. तो ये तीन मेजर रीजन थे जो आपको समझने जरूरी थे कि क्यों करते हैं भाई हम राइट. सो अब इसके लिए जो कंसिडरेशन आप रख सकते हो वो ये रख सकते हो, इफ डेप्थ अप टू 1.5 मीटर लीव 300 mm ईच साइड राइट. अगर आपकी जो डेप्थ है फाउंडेशन की वो 1.5 मीटर तक की है, सो मैक्सिमम व्हाट यू कैन लीव राइट, आप 300 mm ईच साइड लीव कर सकते हो राइट. और अगर आपकी डेप्थ ज्यादा हो जाती है 1.5 मीटर से, देन यू कैन लीव अप टू 750 mm एक्स्ट्रा राइट. नाउ ये कोई फिक्स नहीं है कि यार कितना लीव करना है, दिस कुड बी नेगोशिएटेड एज वेल. आपको क्लाइंट से भी बात करनी पड़ सकती है राइट. अगर आपके बीओक्यू में चीजें मेंशन नहीं है, सो यू हैव टू टेक द परमिशन, यू हैव टू टेल योर क्लाइंट कि भाई ऐसी सिचुएशन है और ऑब्वियसली यू विल लीव द स्पेस. कितना हम लीव करें राइट, कल को आपने 500 लीव कर दिया और मान लो आपके क्लाइंट ने बोला कि यार हम नेगोशिएट नहीं करेंगे, सर्टेन टाइम्स इट हैपेंस इन प्रैक्टिकल, दैट्स व्हाट आई एम टेलिंग यू राइट. यू कैन लीव दीज थिंग्स राइट, बट एक बार आपको भी क्लाइंट तक खबर पहुंचानी है राइट. तो इतना आप लीव कर सकते हो, यू कैन लीव दीज काइंड ऑफ एक्स्ट्रा स्पेसेस राइट, डिपेंडिंग ऑन द डेप्थ ऑफ योर
फाउंडेशन की, आपके फाउंडेशन की डेप्थ कितनी है उसके हिसाब से आप एक्स्ट्रा स्पेस लीव करते हो। अब एक और कॉन्सेप्ट आता है हमारे पास, राइट, लीड एंड लेफ्ट का। जब आप बीओक्यू पढ़ रहे होगे, जब आप एसओआर पढ़ रहे होगे, यू विल कम अक्रॉस दीज टर्म्स, है ना, कि लीड इज अलाउड दिस मच एंड लिफ्ट इज अलाउड दिस मच। सो व्हाट एक्चुअली द लीड एंड लिफ्ट इज, है ना। तो सिंपल तरीके से अगर मैं एक लेमैन तरीके से अभी डिस्क्राइब करने की कोशिश करूं, तो यहां पर मुझे क्या करना था, मुझे यहां पर एक गड्ढा खोदना था, ठीक है। मैंने यहां से सॉइल निकाली, यहां पर से मिट्टी निकाली, और इस मिट्टी को जा करके मैं यहां पर डंप कर रहा हूं, ठीक है। मैं यहां पर डेप्थ खोद रहा हूं, और यहां से ये जो मिट्टी निकल के जा रही है, यहां पर मैं एक एम्बैकमेंट के फॉर्म में बना रहा हूं, राइट, या मैं यहां पर डंप कर रहा हूं अल्टीमेटली, राइट। सो द हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस बिटवीन दिस सेंटर एंड दिस सेंटर विल बी कॉल्ड एज लीड, एंड द वर्टिकल डिस्टेंस बिटवीन दिस सेंटर एंड दिस सेंटर विल बी कॉल्ड एज लिफ्ट। तो वहां पर लिखा होगा, मेंशन होगा कि कितनी लीड और लेफ्ट, कितनी लीड और लिफ्ट आपको यू नो अलाउड है, राइट। इफ आई विल गो और व्हेन विल बी डिस्कसिंग ऑन दिस पार्ट, अगर आप यहां पर देखोगे सरफेस ड्रेसिंग, ठीक है, not exceeding 15 cm in depth height including disposal of rubbish up to 1.5 meter lift and lead up to 50 meter, right? So this is something, right, jo aapko BOQ mein bhi dekhne ko milega, SOR mein bhi dekhne ko milega ki lead aur lift kitna allowed hai, theek hai. Jaise jaise baad mein aapki lead badhti jayegi, ho sakta hai ki jo aapka paisa hai us kaam ko karne ka wo bhi badhta jaye, right? So you need to understand these terms actually ki lead aur lift hota kya hai actual mein, right? So what is lift? The vertical distance between the, you know, center, जो आप dig कर रहा होता है, excavate कर रहा होता है, और जहां पर आप जाकर के dump कर रहा हो, मतलब excavation और embankment के बीच का vertical distance, in a similar way, embankment और excavation के centers के बीच का जो horizontal distance होता है, that will be called as lead, right? Now, इसी तरीके से जब आप केबल और ट्रंच पाइप्स वगैरह खोदते हो, ठीक है, तो उसमें भी आपको क्या करना होता है, एक्स्ट्रा स्पेस देना होता है, उसके लिए भी आपको depth के हिसाब से आप कंसीडर करते हो। इफ द डेप्थ इज 1 meter, राइट, आउटर डाया प्लस 250 mm, जो भी आपका आउटर डाया होगा उसे 250 mm आप एक्स्ट्रा लीव करोगे। इसके बाद जैसे जैसे आपकी डेप्थ बढ़ती जाती है, ठीक है, राइट, इफ डेप्थ मोर देन 1 meter, 50 mm प्लस 50 mm ईच साइड इन आउटर डाया, राइट। जैसे जैसे आपकी डेप्थ बढ़ती जाएगी, 1 meter था तो आपने क्या किया, आउटर डाया से 250 mm छोड़ दिया, राइट। उसके बाद जैसे ही 1 meter और बढ़ गया, आप 2 meter हो गया, तो आप फिर क्या करोगे, 50 mm प्लस कर दोगे ईच साइड। इसी तरीके से जब वो 3 हो गया, देन अगेन यू हैव एडेड 50 mm ईच साइड, राइट। सो दिस इज हाउ द एक्स्ट्रा स्पेस काउंटिंग गोज ऑन, राइट। इसके अलावा एक चीज और होती है, स्लोप एंड स्टेप्स, ठीक है, जो आप फाउंडेशन में प्रोवाइड करते हो। कैसे करते हैं वो सारी चीजें, प्रोसेस आगे की चीजें, बस अभी आपको बेसिक समझ में आना चाहिए कि यार ऐसी कुछ चीजें होती हैं, स्लोप और स्टेप्स का कॉन्सेप्ट होता है। हम इनमें से दोनों में से कोई भी एक चीज प्रोवाइड कर सकते हैं, राइट। और ये कब क्यों करते हो, ऑब्वियसली कि आप यहां पर क्या कर रहे हो, इस फर्स्ट केस की अगर मैं बात करता हूं, मैंने यहां पर क्या किया, नॉर्मल जो मेरी नेचुरल ग्राउंड लेबल है, नॉर्मल ग्राउंड लेबल है, उससे मैंने 2 meter नीचे का एक ट्रेंच खोदा, ठीक है। यहां पर अभी सॉइल स्टेबल होगी, राइट, क्योंकि मेरी जो डेप्थ है वो बहुत ज्यादा नहीं है ना। अल्टीमेटली व्हेन आई विल keep on increasing the depth, right, there could be chances कि यहाँ से मेरी जो stability है वो disturb हो जाए और ये इस तरीके से ढह सकती है soil मेरी, right? तो इस चीज को मुझे stable रखने के लिए मैं क्या करता हूँ, steps और slope provide करता हूँ, right? तो 2 meter तक की depth में कोई slope या step provide करने की जरूरत नहीं है। उसके अलावा जैसे जैसे मैं 1 meter depth और increase करता जाऊँगा, I need to give this, you know, steps. 500 mm का आपने स्टेप्स दिया। अगर आप स्टेप्स देना नहीं चाहते हो, सो यू कैन गिव द स्लोप, राइट, 1:4 का स्लोप। तो इस तरीके से ये सारी चीजें हैं जो आपको समझना जरूरी है, ठीक है। जो हमने बात की थी एक्सकवेशन की, तो एक्सकवेशन का भी जो आपको पैसा मिलेगा, जो बिलिंग होती है, दैट डिपेंड्स कि किस तरीके की सॉइल में आप काम कर रहे हो, ओके। इफ इट इज ऑर्डिनरी रॉक सॉइल, डेफिनेटली आपको वहां पे एक्सकवेशन करने में ज्यादा प्रॉब्लम आएगी, आपको रेट भी हायर मिलेगा, राइट। जहां पर ब्लास्टिंग की जरूरत है, ऑब्वियसली दैट विल रिक्वायर मोर एफर्ट, विल गेट मोर मनी, एंड दिस विल कीप ऑन इंक्रीजिंग डिपेंडिंग ऑन द टाइप ऑफ यू नो सॉइल यू आर वर्किंग ऑन, राइट। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें थी जो आपको समझना जरूरी है, राइट, बिफोर यू गो एंड स्टार्ट एस्टिमेटिंग द अर्थवर्क, ठीक है।
अब वापस चलते हैं अपनी ड्राइंग्स पे और यहां से हम अपना काम स्टार्ट करते हैं, राइट। तो अगर मैं इस ड्राइंग को देखता हूं, सबसे पहला जो मेरा काम होगा वो क्या होगा, राइट, कि मैंने यहां पर साइट क्लीनिंग किया है, राइट, आई हैव डन द साइट क्लीनिंग, और साइट क्लीनिंग को किस तरीके से एस्टिमेट करना है मुझे, वो चीज समझनी मुझे जरूरी है, राइट। तो सिंपल सा तरीका है, एस्टिमेशन को करते वक्त जो सबसे पहली चीज आपको समझनी है वो ये समझनी है कि जिस काम को भी मैं एस्टिमेट करने जा रहा हूँ, राइट, उसका यूनिट क्या होने वाला है। उसका यूनिट अगर आपको पता चल जाएगा, देन यू विल गेट कि यार ये यूनिट है, इसके लिए मुझे एरिया निकालना है या वॉल्यूम निकालना है। आपने दूसरे स्टेप में ये डिफाइन कर लिया कि एरिया निकालना है या वॉल्यूम निकालना है, देन अल्टीमेटली आपको क्या पता चल गया, यू नीड टू डायमेंशन और यू नीड थ्री डायमेंशन। इस तरीके से आपकी थॉट प्रोसेस आपको डेवलप करनी है जब आप एस्टिमेशन की ओर आगे बढ़ रहे हो, ठीक है। अगर आपको इतनी चीजें समझ में आ गई, उसके बाद सिर्फ एरिया और वॉल्यूम का कैलकुलेशन निकलता है, ठीक है, वही बचता है, एंड थिंग्स गोज प्रीटी कूल, और आपको आराम से आप पूरा का पूरा चीज एस्टिमेट कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहली अगर चीज मैं सोचता हूँ कि यार यहाँ पर साइट क्लीनिंग का काम है, ठीक है, तो राइट, ठीक है, सो दिस इज द SOR डॉक्यूमेंट। यहाँ पर अगर आप देखोगे, सो दिस इज द कंटेंट, यहाँ पे जितने भी वर्क हैं, राइट, अर्थ वर्क है, फोम वर्क है, कॉन्क्रीट का वर्क है, मोटार, स्टोन वर्क, वुड वर्क, ईच एंड एवरीथिंग हैज बीन गिवन इन द फॉर्म ऑफ लेशंस, ठीक है, और कुछ डेफिनेशंस भी हैं जो आप पढ़ सकते हो, राइट। सो फॉर नाउ विल मूव टूवर्ड्स द अर्थ वर्क, राइट, चैप्टर वन अर्थ वर्क, ठीक है। अगर आप यहाँ पर देखते हो, ठीक, तो अगर मैं यहाँ पर सरफेस ड्रेसिंग की बात करता हूँ, ठीक है, मैंने सरफेस ड्रेसिंग की बात की थी कि सबसे पहले मैं क्या करूंगा, सरफेस ड्रेसिंग करूंगा, जिसको मैं साइट क्लीनिंग बोल रहा हूँ अल्टीमेटली, राइट। तो यूनिट क्या है, स्क्वायर मीटर है, ठीक है। अभी आपको यहाँ पर देखने की जरूरत पड़ रही है, बट वन यू विल स्टार्ट डूइंग द थिंग्स और आप कंटिन्यूएशन में कर रहे होगे उन चीजों को, तो डायमेंशन अपने आप याद हो जाएंगे। तो अगर मैं देखता हूँ यहाँ से मुझे स्क्वायर मीटर यूनिट मिली, मतलब मुझे क्या चाहिए, मुझे एरिया चाहिए, राइट, और एरिया चाहिए तो मतलब दो डायमेंशन चाहिए, और दो डायमेंशन चाहिए तो मिलेंगे कैसे, ये रहा मेरा एक डायमेंशन, इसकी लेंथ, और ये रहा मेरा दूसरा डायमेंशन, इसकी विड्थ, ठीक है। तो ये मुझे दो डायमेंशन मिल गए, इसकी लेंथ एंड विड्थ। तो लेंथ और विड्थ निकलेगी कैसे, ये जो ग्रिड लाइन के बीच का डिस्टेंस है, वो सारी ग्रिड लाइन के बीच का डिस्टेंस आपको यहां पर दिया हुआ है। इफ यू विल सी दिस ड्रॉइंग, ठीक है, यू हैव ऑल दीज डायमेंशन, इनको आपको सिर्फ प्लस करना है, 1100 प्लस 525 प्लस 2375 प्लस 75 प्लस 1200 एंड लाइक दिस, जितना भी ग्रिड लाइन के बीच का डिस्टेंस है यू हैव टू मेजर एवरीथिंग एंड यू हैव टू सम अप। इसी तरीके से आप इस साइड भी सम अप करोगे, तो आपको जो दो डायमेंशन चाहिए थे, यू हैव गॉट दोस टू डायमेंशन, लेंथ और विड्थ, राइट। तो अगर हम अब एस्टिमेशन की सीट में वापस जाते हैं, गो बैक टू द एस्टिमेशन सीट, ओके, एस्टिमेशन सीट है ये, ठीक है। इसके बाद फिर आप बीओक्यू बनाते हो, तो विल गो टू द टॉप, राइट। नाउ द वेरी फर्स्ट एक्टिविटी इज साइट क्लीनिंग, ठीक है, जिसको आपने अभी देखा, स्क्वायर मीटर में आपकी यूनिट है। नाउ बिफोर मूविंग एंड रीडिंग ऑल दीज थिंग्स, ठीक है, आई विल नॉट बी डूइंग द कैलकुलेशन एक्चुअली, क्योंकि अगर मैं कैलकुलेशन करूंगा सो टाइम कैलकुलेशन करने में ही लग जाएगा अभी। सो विद द हेल्प ऑफ दिस शीट, विद द रेफरेंस ऑफ दीज नंबर्स एंड ऑल, आई विल बी डिस्क्राइबिंग यू, राइट। तो आपको सिर्फ कैलकुलेशन करने का पार्ट रह जाएगा, सिर्फ आपको प्लस माइनस करने का पार्ट रह जाएगा। उसके पहले जरूरी है कि यार ये कॉलम्स कौन से जरूरी हैं हमारी मेजरमेंट शीट में, सॉरी हमारी एस्टिमेशन सीट में। तो सीरियल नंबर है ऑब्वियसली द वेरी फर्स्ट थिंग, देन यू विल हैव द डिस्क्रिप्शन, जहां पर आप लिखोगे कि आप किस एक्टिविटी को एस्टिमेट कर रहे हो या किस काम को आप एस्टिमेट कर रहे हो, राइट। यहां पर आप देखोगे तो हम प्रोसेस बाय प्रोसेस एक एक करके प्रोसेस, हम साइट क्लीनिंग को कर रहे हैं, फिर एक्सकवेशन को कर रहे हैं, फिर सैंड फिलिंग, फिर PCC, कॉन्क्रीटिंग की हमने, शटरिंग की, तो ये सारी चीजें जो भी हम थ्रू आउट फ्रॉम द बॉटम टू द टॉप जो जो भी चीजें करेंगे, राइट, देयर आर मोर देन 50 पॉइंट्स, वो सारी चीजें हम क्या करेंगे, एज अ डिस्क्रिप्शन लिखेंगे, राइट, सारी चीजें, ओके। उसके बाद वो आइटम्स कितने हैं, नंबर ऑफ आइटम्स, सो दैट हमको सिर्फ एक का निकालना पड़े और हम नंबर से मल्टीप्लाई करें और हमारी कैलकुलेशन क्या हो जाए, ईजी हो जाए।
then length, width and height, and this will be your total unit and remarks if any. ठीक है, अगर आपके पास कोई remarks है. तो अगर मैं सबसे पहले साइड क्लीनिंग में देखता हूँ, so I have length and width, क्योंकि मुझे दो dimensions चाहिए थे, right? मैं length देखता हूँ, तो there is 17.8 plus 1 plus 1, right? Width 12.5 plus 1 plus 1. So the thing which is important is what is plus 1 and plus 1. अगर आप इसको sum up करोगे, तो आपको क्या मिलेगा? ठीक है? आपको मिलेगा ये dimension, right? 17.8. इसी तरीके से अगर आप width को sum up करोगे, तो आपको मिलेगा 12.5. Now, what is this plus 1 plus 1? Now, always remember, जहां पर आप काम कर रहे होते हो जिस एरिया पे, ठीक है, मान के चलो आप कोई बड़ा कंस्ट्रक्शन कर रहे हो, राइट, अभी आपको कोई सा भी कॉन्ट्रैक्ट मिला है एंड यू हैव टू कंस्ट्रक्ट समथिंग, ऑडिटोरियम या कुछ भी बनाना है आपको, राइट, कोई कॉम्प्लेक्स बनाना है, तो जो आपका जहां पर एक्चुअल कंस्ट्रक्शन होना है उसके अलावा भी बहुत सारा एरिया है जो आपको क्लीन अप करने की जरूरत पड़ेगी. आप वहां पर अपना ऑफिस बना रहे होगे, ठीक है, आपको लेबर्स के लिए भी हटमैन प्रोवाइड करना है, आपको स्टोर भी बनाना है, राइट. सो वो जो एक्चुअल कंस्ट्रक्शन का एरिया है उसके अलावा भी जो जो भी चीजें हैं जो आप क्लीन कर रहे हो, राइट, उन सारी चीजों को भी आपको क्या करना है, ऐड करना है. तो मैंने इस केस में क्या किया है, आई हैव जस्ट एडेड 1 meter एक्स्ट्रा फ्रॉम ऑल द साइड. मींस ये जो मेरे पास प्लॉट का साइज है ये तो मैंने कंसिडर कर ही लिया, राइट. इसके अलावा मैंने क्या किया है, प्लस वन चारों साइड एड कर दिया, मतलब 1 meter एक्स्ट्रा इस साइड, 1 meter एक्स्ट्रा दिस साइड, 1 meter एक्स्ट्रा दिस साइड and 1 meter extra this side, है ना. Now it totally depends on the scenario कि उस वक्त क्या scenario है, ठीक है, आप कहाँ पर क्या चीज बना रहे हो. अगर आपको लगता है कि यहाँ पर ही सारी चीजें आनी है, तो आप यहाँ पे इस तरीके से आपका dimension बढ़ जाएगा and you will just आप यहाँ पर इसका area calculate कर लोगे and that you will consider as surface dressing part, या आप site clearing में उस dimension को दर्शाओगे, ठीक है, you will show that dimensions, right. So the simple thing which you need to understand is you require an area and for that you need two dimensions. ठीक है, आपको length और width निकाल ली है, तो आपने length और width निकाल ली, आपने इसको multiply कर दिया, क्योंकि हमारे पास एक ही plot था, ठीक है, तो हमने number of items जो है वो क्या रखा, right, one. Now this is the total, right, length multiplied by width multiplied by number, right. Now, how you do this, अगर किसी को एक्सेल में प्रॉब्लम है, you'll just start with the is equals to sign, click on number of items, ठीक है, आप इस तरीके से मल्टीप्लीकेशन का साइन लो, लेंथ एंड देन अगेन मल्टीप्लीकेशन साइन एंड अगेन विड्थ, एंटर, राइट, सो यू विल गेट द टोटल क्वांटिटी 287.10. नाउ आफ्टर दिस मूविंग टू द सेकेंड थिंग, एक्सकवेशन, राइट, एक्सकवेशन. अब एक्सकवेशन का कैलकुलेशन करना है मुझे, राइट, सो हाउ आई विल डू. अभी हमने पढ़ा कि हम क्या करते हैं एक्सकवेशन जब कर रहे होते हैं ट्रेंच का, ठीक है, तो मुझे क्या जरूरी है समझना कि जो मेरी फाउंडेशन है, जो मेरी फुटिंग है, ठीक है, जो मेरी फुटिंग की साइज है उससे ज्यादा मेरा एक्सकवेशन मुझे करना पड़ेगा, राइट, दैट इज समथिंग विच आई अंडरस्टूड. ये चीज मुझे समझ में आती है, ओके, ये सारा एक्स्ट्रा मैंने स्पेस लीव किया, ठीक है. तो अब मुझे क्या है एक्सकवेशन, क्या है एक्सकवेशन की यूनिट क्या है, अगर मैं वापस से एक बार एसओआर डॉक्यूमेंट में जाता हूं, ठीक है, इफ आई विल गो हियर, राइट, एक्सकवेशन, राइट, तो आप देखोगे क्यूबिक मीटर, दैट मींस यू नीड टू फाइंड आउट द वॉल्यूम, एंड इफ यू नीड टू फाइंड आउट द वॉल्यूम यू नीड थ्री डायमेंशन, लेंथ, विड्थ एंड हाइट, राइट. लेट्स गो बैक टू द ड्रॉइंग. अब मुझे लेंथ, विड्थ और हाइट चाहिए बॉस, ठीक है, और यहां पर आप देखोगे आपके पास दो टाइप ऑफ फुटिंग है, F1 एंड F2, ठीक है. अब यहाँ पर सिनारियो बन रहे हैं, F1 के साथ C1 कॉलम है, F1 के साथ C2 कॉलम हो सकता है, F2 के साथ C1 हो सकता है, F2 के साथ C2 हो सकता है, राइट. तो फाउंडेशन की जो मेरे पास डायमेंशन है वो नीचे यहाँ पर दिए हुए हैं, ठीक है, ए एंड बी एंड D1 एंड D2 विच आर डेप्थ रिस्पेक्टिवली. यहाँ पर अगर आप देखो इस क्रॉस सेक्शन में, एंड दिस इज ए एंड बी, दिस इज रेनफोर्समेंट डिटेल जो हमको बाद में देखनी है, राइट, जब हम BBS के काम को कर रहे होंगे. तो ये जो ट्रेंच है इसका डेप्थ कितना है 2000 mm, राइट, व्हिच विल इफ विल कन्वर्ट इट इनटू मीटर्स, राइट, तो इट विल बी 2, राइट. जितने भी डायमेंशन यहां पर आप देख रहे हो इस ड्राइंग में, दीज आर इन mm. इफ विल गो दिस साइड, आप यहां पर अगर ड्राइंग में देखोगे तो यहां पर ऑल डायमेंशंस आर इन मिलीमीटर्स, राइट, तो ये चीज मेंशन है, बट जो हम एस्टिमेशन में शीट में मेंशन कर रहे हैं वो सारे इनको मीटर्स में कर रहे हैं. मतलब अगर आपको कोई चीज 2000 दिख रही है, राइट,
इफ विल कन्वर्ट इट इनटू मीटर इट विल कम इट इज इक्वल टू 2. तो आपको यहां पर 2 लिखना है राइट इस तरीके से. ओके तो मेरे पास ये डायमेंशन है 1800 by 1800 राइट. और ये मेरे पास ट्रेंच की क्या है डेप्थ है. तो मुझे चाहिए लेंथ, मुझे चाहिए विड्थ और मुझे चाहिए हाइट या जिसको मैं बोल दूं डेप्थ. ठीक है सो डेप्थ पता है मुझे 2000 है, मैं इसको लिख देता हूं 2 मीटर्स में कन्वर्ट करके. लेंथ और विड्थ राइट. तो मैं बोलता हूं मैं अभी 100 mm एक्स्ट्रा स्पेस क्या करूंगा लीव करूंगा बोथ द साइड 100 mm हेयर एंड 100 mm हेयर. ठीक है तो मेरा जो डायमेंशन है वो है 1800 by 1800. सो दिस इज 1800 राइट एंड दिस इज ऑल्सो 1800. नाउ इफ प्लस 100 प्लस 100 मेक्स इट 2000 एंड ऑल्सो मेक्स इट 2000. ठीक है 100 100 अगर मैं दोनों साइड एक्स्ट्रा कर दूं सो अल्टीमेटली जो मेरी लेंथ और विड्थ हो गई वो भी क्या हो गई 2 × 2 × 2. ओके तो मुझे लेंथ विड्थ और हाइट या डेप्थ बोलो उसको मिल गई. फिर मुझे काउंट करना है कि जो मेरी F1 फुटिंग है और F2 फुटिंग है वो है कितनी राइट. सो इफ यू गो हियर और आप काउंट कर सकते हो कि आपके पास F2 कितनी है और आपके पास F1 कितनी है राइट. सो अल्टीमेटली यू हैव गॉट दीज थिंग्स एज वेल. यहां पर नंबर ऑफ आइटम्स मतलब जो F1 फुटिंग है वो मेरे पास 16 है और जो मेरे पास F2 फुटिंग है वो 8 है राइट. सो यू हैव गॉट द नंबर ऑफ आइटम, यू हैव गॉट द लेंथ. यहां पर अगर आप देखोगे तो 1.8 प्लस 0.1 प्लस 0.1 0.1 0.1 क्या है एक्स्ट्रा 100 mm स्पेस व्हिच यू हैव लेफ्ट राइट ऑल द साइड राइट. तो ये मेक करता है अब ये आपको क्या बनाता है 2. ठीक है तो लेंथ विड्थ एंड हाइट आर 2 2 2. नाउ यू विल मल्टीप्लाई ऑल दीज थिंग्स. ठीक है आपको इन सबको मल्टीप्लाई करना है यू विल गेट द टोटल क्वांटिटी. ठीक है आपके पास टोटल क्वांटिटी आ जाएगी इन क्यूबिक मीटर. इन द सेम वे आपको F2 के लिए भी करना है. नाउ वन मोर थिंग गाइस, मान लो मैंने यहां पर फॉर्मूला लगा दिया, अब आपको सिर्फ इसको ड्रैग करने की जरूरत है. दैट्स व्हाई वी आर यूजिंग एक्सेल है ना. हम एक्सेल क्यों यूज कर रहे हैं एस्टिमेशन करने के लिए कि हम अपना एफर्ट बचा सके. ठीक है आपको बार बार ये चीज नहीं करने की है कि सब जगह जाकर के फॉर्मूला लगाना है. तो अगर मैं यहां से दोनों चीजें डिलीट कर देता हूं राइट. ठीक है ओके तो मान लो यहां पर भी मैंने ये सेम फॉर्मूला लगाया होता सो आई कैन जस्ट कॉपी पेस्ट. लाइक मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ इफ आई जस्ट पुट दिस फॉर्मूला हेयर राइट. मैंने यहां पर ये फॉर्मूला लगा दिया ओके. तो एक तो चीज थी कि मैं इसको ड्रैग कर सकता था नीचे आई विल गेट द आंसर. द सेकंड थिंग इज यू जस्ट पुट Ctrl+C and Ctrl+V राइट. इट विल अप्लाई द फॉर्मूला इन दिस रो एज वेल. यहां पे भी वो फॉर्मूला लग जाएगा एंड यू विल गेट द क्वांटिटी. नाउ सम अप दीज टू थिंग्स. ठीक है ये आपको टोटल एक्सकवेशन की क्वांटिटी देगा 174.240 क्यूबिक मीटर. ओके उसके बाद क्या चीज होती है, हमने एक्सकवेशन तो कर लिया राइट. हमने एक एक्सकवेशन कर लिया ट्रेंच का. उसके बाद क्या होता है, हम क्या कर रहे होते हैं, व्हाट विल बी द नेक्स्ट प्रोसेस इन कंस्ट्रक्शन. हम यहां पर PCC कर रहे होंगे, कहीं कहीं पर हम सैंड फिलिंग भी करते हैं राइट. तो डिपेंडिंग ऑन द सिनेरियो राइट, अगर आपके BOQ में मेंशन है कि आपको सैंड फिलिंग भी करनी है तो आप कर सकते हो. मेंशन नहीं है तो यू कैन डायरेक्टली गो अहेड विद द PCC. ठीक है तो हमने दोनों चीजें कंसीडर की है तो विल डू बोथ द थिंग. हम दोनों चीजें क्या करेंगे, लिख के रखेंगे राइट. हम दोनों चीजें लिखेंगे राइट. तो मैं बोल रहा हूँ पहले मैंने क्या किया यहाँ पर, अगर इफ आई go back to the sheet, मैंने किया sand filling, उसके बाद किया मैंने PCC, right? 1:3:6, okay? मैंने 200 mm का sand filling किया और 100 mm का PCC किया. Now imagine one thing, guys, right? Go back to the sheet, right? अब ये आपके पास strength था, यहाँ पर आपको PCC करना था और यहाँ पर आपको sand filling करना था. तो दोनों ही चीजें थी जिनकी depth है, right? You have certain depth, 100 mm and 200 mm. So again the thing which is needed to be calculated is volume. Now you again need three dimension, length, width, and I'll say depth, right this time. Now, length or width क्या change होगा जो आपने excavation में calculate किया? No, because आप देखोगे कि जो trench की पूरी length और width थी, है ना, उसी length और width में तो आप PCC और sand filling को कर रहे होगे. So length will not change, will remain same. Width will not change, will remain same. Only depth is going to vary. है ना, जितनी भी आप depth रख रहे हो, sand filling के केस में 200 mm,
और पीसीसी के केस में 100 mm. सो ये डेप्थ आपको रखनी है. सो ओनली द डेप्थ इज गोइंग टू चेंज. व्हाट आई वांट टू ट्राई, व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज राइट. सो सिर्फ डेप्थ मेरी चेंज हो रही है. ओके, तो मैं क्या करूंगा, ये सारे डायमेंशन यहां से कॉपी कर सकता हूँ. एक्सेल यूज कर रहा हूं मैं राइट. तो आई शुड बी एबल टू यूज इट राइट. मैं अपना जो वर्कलोड है उसको कम कर सकूं, इसीलिए मैं एक्सेल का इस्तेमाल कर रहा हूं. तो मुझे उस चीज को स्मार्टली यूज करना है, बार बार चीजों को रिपीट नहीं करना है. तो मैं इस तरीके से कॉपी पेस्ट कर सकता था और सिर्फ क्या करना था, मुझे ये डायमेंशन चेंज करने. इन केस ऑफ सैंड फिलिंग इट विल बी 0.2 एंड हियर इन दिस केस इट विल बी 0.1. सो लेट सपोज आई डिलीट दिस एंटायर थिंग. ठीक है, मैं यहाँ पर ठीक है इस पूरी चीज को डिलीट कर देता हूँ. ओके, और ये जो ऊपर का पूरा मेरा डायमेंशन था, इसको कंट्रोल सी करता हूँ, यहाँ पर कंट्रोल बी कर देता हूँ. नाउ आई नीड टू चेंज ओनली दिस, तो मैं इसको करता हूँ 0.2 राइट, एंड आई विल ड्रैग दिस वन. मेरा सैंड फिलिंग का क्वांटिटी विद इन अ सेकेंड राइट, अगर मुझे आपको डिस्क्राइब नहीं करना होता तो विद इन अ सेकेंड आई वुड हैव कैलकुलेटेड दिस क्वांटिटी. नाउ इन अ सेम वे फॉर पीसीसी, व्हाट इज गोइंग टू चेंज ओनली दिस डायमेंशन 0.1 राइट, मेक सेंस. तो सिर्फ इतनी सी चीज है जो मुझे क्या करनी है, चेंज करनी है, और मेरे पास पीसीसी का भी क्या हो जाएगा, क्वांटिटी एस्टिमेट होकर के आ जाएगा. द नेक्स्ट थिंग इज व्हाट, फुटिंग कंक्रीट राइट. सो आई विल जस्ट डिस्क्राइब यू अबाउट द फुटिंग कंक्रीट एंड शटरिंग पार्ट राइट. लेट्स गो बैक टू द ड्रॉइंग. अब मैं अगर यहां पर फुटिंग की बात करता हूँ राइट, कॉन्क्रीट की कैलकुलेशन करनी है मुझे. ओके, सो दिस इज माई फुटिंग. द चैलेंज इज इसका वॉल्यूम चाहिए मुझे. नाउ आई नीड 3 dimension, लेंथ, विड्थ एंड डेप्थ. कैसे निकालूंगा मैं इस शेप का वॉल्यूम, कैसे निकल के आएगा मुझे, दिस इज द थिंग जो मुझे स्ट्रगल करके निकालनी है राइट, अल्टीमेटली राइट. तो कैसे करेंगे इसका हम कैलकुलेशन राइट, किस तरीके से एस्टिमेट करेंगे. यू नीड टू डिवाइड इट इनटू 2 parts. इस तरीके से अगर मैं इसे ब्रेक करता हूं बीच में, तो दिस लोअर पोर्शन इज रेक्टेंगल एंड दिस टॉप पोर्शन इज व्हाट, ट्रेपेजॉइडल राइट. मेरे पास 2 portion आ गए. नाउ आई नीड टू फाइंड आउट द वॉल्यूम, बट मेरे पास 2 portion है. रेक्टेंगल का वॉल्यूम मुझे पता है, लेंथ इनटू विड्थ इनटू हाइट राइट. सो अगर मैं रेक्टेंगल की बात करता हूं, तो लेंथ और विड्थ मुझे ये दी हुई है 1800 by 1800 राइट. F1 फुटिंग के लिए मैं अभी कैलकुलेट कर रहा हूं. सो आई हैव लेंथ एंड आई हैव विड्थ. नाउ वेयर इज डेप्थ, दिस D1 इज द डेप्थ. अगर आप देखते हो रेक्टेंगुलर पोर्शन का, तो डेप्थ क्या है, D1. सो मल्टीप्लाइड बाय 250, या आपके पास हो गया वॉल्यूम रेक्टेंगुलर पोर्शन का. ओके, नाउ वॉल्यूम फॉर ट्रेपेजॉइडल पोर्शन किस तरीके से निकालोगे. ओके, सो नोट इट डाउन, द फॉर्मूला फॉर दिस कैलकुलेशन ऑफ वॉल्यूम फॉर ट्रेपेजॉइडल पार्ट इज D/3 राइट अंडर रूट ऑफ ओके A1 राइट, D/3 A1 plus A2 plus square root of A1 and A2. A1 plus A2 plus, oh sorry, let me write it down again. So the formula is D/3, right? A1 plus A2 plus square root of A1 and A2. Okay. This is the formula for the calculation of volume of trapezoidal portion, which is also mentioned here. Right. Now, we need to understand all these D, A1 and A2. Right. So, D is what? Simply the depth. जो यहाँ पर आपको D2 दिख रहा है, trapezoidal portion का depth, ये 150 जो दिया हुआ है, you'll simply put 150 here. Now, what is this A1 and A2? ये समझना जरूरी है, और क्या A1 लोगे क्या A2 लोगे, ये भी समझना हमारे लिए जरूरी है. सो अगर आप इस फॉर्मूले को देखते हो, D/3 A1 plus A2 plus square root of A1 A2
तो यहाँ पर आपके पास क्या है, यू हैव प्लस एंड यू हैव मल्टीप्लीकेशन राइट इन द फॉर्मूला. इस कंप्लीट फॉर्मूले में सिर्फ प्लस और मल्टीप्लीकेशन है, तो फर्क नहीं पड़ता है कि आप किसको A1 करते हो या किसको A2 करते हो. इफ विल रिप्लेस A1 बाय A2 एंड A2 बाय A1, द आंसर इज गोइंग टू कम यू नो सेम. ठीक है, तो आपको क्या A1 लेना है क्या A2 लेना है इसमें ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है. कुछ भी लोगे A1 और कुछ भी लोगे A2 तो चलेगा. सॉरी. अब अगर मैं वापस इस ड्रॉइंग में आता हूँ, तो ये जो टॉप का पोर्शन है इसको मैं A1 बोल देता हूँ और ये जो बॉटम का पोर्शन है इसको मैं A2 बोल देता हूँ. तो ये A1 और A2 था. D मुझे मिल गया. A1 इज द एरिया ऑफ टॉप पोर्शन एंड A2 इज द A2 इज द एरिया ऑफ बॉटम पोर्शन. तो जो A2 है वो एक्चुअल में रेक्टेंगुलर पोर्शन के एरिया के बराबर होगा. तो रेक्टेंगुलर पोर्शन का एरिया कितना, 1800 बाय 1800 राइट. तो मुझे A2 मिल गया. A1 कैसे निकालूंगा गाइस, दिस इज अ चैलेंज. यहां पर नहीं दिया हुआ है कहीं पे भी. सो फॉर द कैलकुलेशन ऑफ A1 एक्चुअली यू नीड टू लुक इनटू द प्लान ऑफ कॉलम, है ना. तो अगर मैं यहां पर देखता हूं तो C1 और C2 कॉलम के डायमेंशन सेम है, 400 बाय 250 तो मुझे ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है. लाइक मैं बोलता हूं कि अगर F1 के ऊपर मेरे पास C1 कॉलम है तो डायमेंशन इज व्हाट, 250 × 400 राइट. तो 250 एंड 400 को मेरा डायमेंशन हो गया कॉलम का. बट क्या ऊपर जो मैं फुटिंग बनाऊंगा, ठीक है, उसमें सिर्फ यही डायमेंशन रखूंगा? सो द आंसर इज नो. व्हाई नाउ, इसके ऊपर आप फिर से कॉलम बनाना चालू करोगे तो जो टॉप पोर्शन दिखेगा वो कुछ इस तरीके से दिखेगा. तो ये जो आपको लाइन दिख रही है, ये जो आपको रेक्टेंगुलर दिख रहा है, दिस इज एक्चुअली द A1 ये, और ये जो नीचे वाला था ये बाहर वाला, दिस इज A2, है ना. तो A2 तो सिंपल था, आपने जो रेक्टेंगुलर का एरिया था वो निकाल लिया. अब जो A1 है वो आपको कॉलम के डायमेंशन से एक्स्ट्रा लेना है राइट. अगर आप ये व्हाइट स्पेस देखते हो तो दिस इज द एक्स्ट्रा स्पेस, और इस एक्स्ट्रा स्पेस का जो डायमेंशन है वो यहाँ पर दिया हुआ है 100 mm. ओके, तो जो कॉलम है आपके पास 250 बाय 400 का, उसमें प्लस 100 प्लस 100 यहाँ पे ऐड कर दो आप, और 400 में भी प्लस 100 और प्लस 100 यहाँ पर ऐड कर दो आप. सो द डायमेंशन बिकम 600 × 450. ओके, क्यों, क्योंकि कॉलम लगाओगे तो फिर से शटरिंग लगानी है ऊपर, और अगर आप कॉलम के बराबर ही फुटिंग का टॉप पोर्शन रख दोगे तो शटरिंग कहां पर करोगे, हैंग नहीं करना है ना उसको राइट. यू नीड एन एक्स्ट्रा स्पेस फॉर द शटरिंग ऑल्सो राइट. तो आपको एक्स्ट्रा स्पेस लीव करना पड़ा. सो नाउ A1 विल बिकम वॉट, 450 मल्टीप्लाइड बाय 600. तो A1 मिल गया, A2 मिल गया, D मिल गया, एरिया मिल गया मुझे, वॉल्यूम मिल गया रेक्टेंगल का, वॉल्यूम मिल गया ट्रेपेज़ॉइडल का राइट. ये सारी चीजें मैं यहाँ पर इस शीट में पुट कर दूंगा राइट, एंड आई विल गेट द क्वांटिटी ऑफ कॉन्क्रीट राइट. मेरे पास कितनी F1 फुटिंग बन रही है राइट, इस तरीके से हमने एरिया डिवाइड किया रेक्टेंगुलर पोर्शन के लिए, ट्रेपेज़ॉइडल पोर्शन के लिए. द नंबर ऑफ आइटम विल रिमेन सेम राइट, एंड लेंथ और विड्थ, जो मेरी लेंथ और विड्थ आई वो, और जो हाइट है वो. यहाँ पर ये जो 0.45 एंड 0.6 दिया है, दिस इज द विड्थ ऑफ कॉलम एंड दिस इज द लेंथ ऑफ कॉलम राइट. तो अल्टीमेटली जो फॉर्मूला यूज हुआ है वो यहाँ पर आप देख सकते हो, इसमें तो इन सब कसम हुआ है रेक्टेंगुलर का वॉल्यूम निकालने के लिए राइट. और यहाँ पर क्या हुआ है, यू हैव अप्लाइड द सेम फॉर्मूला, D/3 A1 + A2 + √A1 and A2. दिस इज हाउ यू विल गेट द कॉन्क्रीट क्वांटिटी फॉर द फुटिंग. उसके बाद जो मेरे पास चीज बचती है वो क्या है, शटरिंग का राइट. तो शटरिंग किस तरीके से निकालूंगा मैं, ओके. अब इस फुटिंग को अगर मैं देखता हूं राइट, इफ आई लुक इनटू दिस फुटिंग, वेयर आई नीड टू पुट द शटरिंग, शटरिंग कहां पर रखनी, क्या इस स्लोपी एरिया में मुझे शटरिंग प्रोवाइड करने की जरूरत है? आई डोंट थिंक सो राइट, यहां पर प्रोवाइड करने की जरूरत नहीं है. तो ये जो पोर्शन है मेरे पास, सिर्फ शटरिंग कहां पे प्रोवाइड होगी, यहां पर ठीक है. अगर मैं इस प्लान में देखता हूँ, ये जो पेरीफेरी है मेरी नीचे रेक्टेंगुलर वाली, ठीक है, इस पेरीफेरी में ही मुझे क्या करना है, शटरिंग प्रोवाइड करना है. तो फाइल से कि मेरे पास लेंथ है, विड्थ है और हाइट है, मतलब ये कुछ पोर्शन जो है वो ऐसा दिख रहा होगा. ठीक है, यू हैव L, यू हैव विड्थ एंड यू हैव H. Okay, so we are just trying to get the formula for this, right?
फॉर्मूला क्या बनेगा मेरा, ठीक है, मुझे इस पोर्शन में क्या चाहिए, शटरिंग चाहिए, राइट। सो अगर मैं बोलता हूं इस फ्रंट साइड को, ठीक है, तो इसका एरिया क्या, लेंथ मल्टीप्लाइड बाय एच मींस हाइट, राइट, दिस डायमेंशन एंड दिस डायमेंशन। इसके पीछे भी शटरिंग होगी, सो कैन आई मल्टीप्लाइड इट बाय टू, यस आई कैन, राइट। तो ये मेरे पास एक चीज आ गई। प्लस इस पोर्शन की अगर मैं बात करता हूं तो बी मल्टीप्लाइड बाय एच, ना यहां पे भी शटरिंग होगी और यहां पे भी शटरिंग होगी, सो कैन आई अगेन मल्टीप्लाइड इट बाय टू, यस। तो ये मेरे पास क्या हो गया, कैलकुलेशन आ गया। सो नाउ अब मैं यहां से अगर 2h को कॉमन ले लेता हूं और अंदर l प्लस b लिख देता हूं तो क्या चलेगा, यस। सो अल्टीमेटली द फॉर्मूला बिकम्स व्हाट, 2h मल्टीप्लाइड बाय l प्लस b, करेक्ट। तो मुझे l b h तीन डायमेंशंस चाहिए थे, ठीक है। यहां पर अगर आप देखते हो तो दिस इज 2 मल्टीप्लाइड बाय l प्लस b एंड दिस इज h। यू विल मल्टीप्लाई ऑल दीस थिंग्स एंड यू विल गेट द शटरिंग फॉर द फाउंडेशन, राइट। सो दिस वॉज अ स्मॉल डेमोन्स्ट्रेशन कि किस तरीके से आप एस्टिमेट करते हो किसी फुटिंग पार्ट के लिए। आगे आने वाले टाइम पे यू विल सी ईच एंड एवरीथिंग, लाइक व्हाट एवरीथिंग मींस, लाइक वी आर गोइंग टू कवर ऑल दीज एक्टिविटीज विच आर बींग यूज इन द कंस्ट्रक्शन, ठीक है। जो भी बिल्डिंग के लिए जरूरी चीजें हैं वो सारी चीजें हम बात करेंगे, लाइक साइट क्लीनिंग से स्टार्ट करते हुए एक्सकवेशन, सैंड फिलिंग, पीसीसी, शटरिंग एंड कॉन्क्रीटिंग ऑफ फुटिंग, लाइक गोइंग टू द टॉप, लाइक प्लास्टर फिनिशिंग वर्क, राइट, वो सारी चीजें, ठीक है। थोड़े बहुत सैनिटरी आइटम्स जो होते हैं आपके, जो सारी चीजें आप करते हो, सो ऑल दीज एक्टिविटी, राइट, विच ओवरऑल अगर आप इस शीट को देखते हो, राइट, यू विल गेट मोर देन, आई थिंक मोर देन 50 आइटम्स आर देयर, ओके, या 50 प्लस 53 आइटम्स, राइट, ड्रेनेज आइटम्स, sanitary items, right, plumbing items, everything, right, and for this you have lot of drawings, theek hai, sirf humne abhi central line drawing dekhi, usko hi use kiya. Jab aap puri building structure ki baat karte ho, so you'll use ground beam plan, plinth beam, superstructure, slab, right. Uske baad jo hamare paas dusra case study hai usme kuch is tarike se drawings di gayi hain aapko bahut sari, right. To ye sari cheeze hain jo aap use karoge, right, and for the sessions to do the estimation, right. अब जल्दी से जो हमारा next topic था हम उसके बारे में बात कर लेते हैं, right, कि अगर मुझे इसका bar bending schedule calculate करना होता तो मैं कैसे करता, right, how I'll do the calculation of bar bending schedule, right. So let me go back to the bar bending schedule part. जब हम BBS पढ़ेंगे तो हम सारे components को cover करेंगे, right. Let me just quickly make you through to all these slides, ठीक है। कुछ structural चीजों के बारे में बात करेंगे कि भाई the main purpose is not to only do the calculation, right? कि ऐसा bar bend है तो हमने उसका calculation कर दिया। You should understand why actually the bar has been bent like that. भले ही आप structural engineer नहीं हो, आपको पता होना चाहिए कि वो इस तरीके से क्यों मोड़ा गया है, correct? तो कुछ उन चीजों में बात करेंगे हम, under reinforcement, over reinforcement क्या होता है, फिक्स बीम, सिंपली सपोर्टेड बीम के केस में लोड लगता है कैसे, आपका SMD BMD बनती है, उसके बाद जो आपका बेंड है एक्चुअल में तो वो क्यों बेंड है, उसका पर्पस क्या है, राइट। देन स्लोली वी विल मूव टुवर्ड्स द, यू नो, कितना रेनफोर्समेंट मिनिमम रिक्वायर्ड है, मिनिमम एंड मैक्सिमम रेनफोर्समेंट अकॉर्डिंग टू IS कोड 456, ओके। विल बी मूविंग टू द आइसोलेटेड फुटिंग, राइट। ऑलराइट, then we'll go ahead and we'll discuss about the bar bending schedule of pile foundation, right, kaise aapko lap dene hain, stirrups ke bare mein baat karenge, jitne bhi types of stirrups hote hain, right, all these types jo bhi yahan par aapko dikh rahe hain, we'll be able to do the BBS of those, right. Then we'll move ahead and we'll discuss about the column bar bending schedule of columns, kya important cheeze hain actual mein, column kaise banate ho aap site pe, right, aapko pata hai ki aap ek bar mein throughout ek pura complete column nahi banate ho, क्यों नहीं बनाते हो, कितना मिनिमम डिस्टेंस होना चाहिए लैब के बीच में, एंड सो ऑन, लाइक लॉट ऑफ डिफरेंट पॉइंट्स बिफोर मूविंग एंड जंपिंग इनटू द कैलकुलेशन पार्ट। देन किस तरीके से आपको उसको देना है, बीम, कंटिन्यूअस बीम किस तरीके से उसका BBS प्रिपेयर करोगे, कैसे कैसे डिफरेंट सिनेरियो होते हैं, राइट, ये सारी चीजें बात करेंगे हम। देन वी विल मूव टुवर्ड द स्लैब पोर्शन, ओके, बार बेंडिंग शेड्यूल ऑफ स्लैब,
उसमें आपको क्रैंक भी आता है, क्रैंक किस तरीके से करना है उसको एस्टिमेट, चेयर किस तरीके से एस्टिमेट करनी है, स्टेयर केस किस तरीके से एस्टिमेट करनी है, एंड फाइनली छज्जा, राइट। तो ये सारे जो मेजर आइटम्स हैं हमारे, ठीक है, पूरे स्ट्रक्चरल मेंबर्स, उनका किस तरीके से एस्टिमेशन करना है वो सारी चीजें सीखेंगे, ड्रॉइंग्स में चलेंगे और मूव करेंगे और उसको किस तरीके से सारी चीजों को एस्टिमेट करना है पार्ट बाय पार्ट, वो सारी चीजें देखेंगे। अभी के लिए जो हमारा टॉपिक है वो है आइसोलेटेड फुटिंग, जो हमने एस्टिमेट किया, राइट, उसको किस तरीके से, उसके लिए बार बेंडिंग शेड्यूल भी हमको निकाल लिए हैं, ठीक है। आपने वहां पर देखा था रेनफोर्समेंट डिटेल दी गई थी, उसके पहले अगर मैं बेंड की बात करता हूँ तो यू नीड टू जस्ट अंडरस्टैंड कि बेंड डिडक्शन होता है, ठीक है, जब आपका बार जो होता है वो बेंड होता है तो डिपेंडिंग ऑन द डिग्री ऑफ एंगल, जिस डिग्री ऑफ एंगल पे वो बेंड है उसके हिसाब से आप बेंड डिडक्शन करते हो। सो इफ द बेंड एंगल इज 45 degree, देन यू विल डू द बेंड डिडक्शन ऑफ 1D, वेयर D इज व्हाट, D इज द डाया ऑफ बार, ओके। सो इफ द एंगल इज 45, बेंड डिडक्शन इज 1D, एंगल इज 90 degree, बेंड डिडक्शन इज 2D, एंगल इंक्रीजेस टू 135, डिडक्शन इंक्रीजेस टू 3D, an angle moves to 180, then direction goes to 4D. तो ये bend direction है। अब move करते हैं isolated footing में और देखते हैं किस तरीके से bar bending schedule करनी होती है। Bar bending schedule, cutting length important हो जाती है हमारे लिए, ठीक। तो यहाँ पर आपने देखा था, okay, कि आपके पास ये dimension दिए हुए थे, RA और RB। मतलब simply है क्या ये? अगर मैं इस plan में move करता हूँ, तो इस RA, मतलब A वाली जो मेरी side है, ए के अलोंग जो बार पड़े हुए हैं, ठीक है, उसका डाया कितना है? तो 12 इज द डाया, एंड 150 सेंटर टू सेंटर इज द डिस्टेंस बिटवीन टू बार, सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस कितना है। तो यहां पर बोल रहा है, ठीक है, कि आपको 12 mm डाया का बार पड़ा हुआ है अलोंग द साइड ए, एंड जिसके बीच का सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस है 150। इन अ सेम वे आरबी इज वॉट, 12 mm का बार एंड 150 सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस, राइट। तो आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा टोटल कितने बार लग रहे हैं, ठीक है, उन बार की कटिंग लेंथ कितनी आ रही है, ये सारी चीजें आपको क्या करनी है, यू नो, यू हैव टू मेजर ऑल दीज थिंग्स। नाउ लेट अस क्विकली गो बैक टू द एस्टिमेशन शीट और एक बार देखेंगे कि बार बेंडिंग शेड्यूल में क्या क्या चीजें होती हैं। सो अगर मैं फुटिंग की बात करता हूँ गाइस, राइट, दिस इज द पोर्शन फॉर द फुटिंग, राइट। यू विल सी अगेन सीरियल नंबर, यू हैव डिस्क्रिप्शन, यू हैव शेप ऑफ बार्स, राइट, किस तरीके से वो बार दिखता है, कैसे ये शेप लाते हो, ये सारी चीजें बात की बात है। देन यू हैव नंबर ऑफ आइटम्स अगेन, ठीक है, देन डाया ऑफ बार, जो डाया बार का यूज हो रहा है, टोटल नंबर ऑफ बार्स कितने लग रहे हैं, कटिंग लेंथ कितनी आ रही है। नाउ विद द हेल्प ऑफ कटिंग लेंथ एंड टोटल नंबर ऑफ बार यू विल गेट द टोटल लेंथ विच इज बींग यूज, राइट। उसके बाद आपको यूनिट वेट पता होना चाहिए, विच इज डी स्क्वायर अपॉन 162, एंड यू विल गेट द टोटल वेट ऑफ वॉट बार विच इज बींग यूज, ठीक है। तो ये टोटल वेट है आपका बार का जो यूज हो रहा है इन केजीज। अब अगर आप ऐसे कैलकुलेट कर लेते हो तो फाइनली यू विल गेट व्हाट कि फुटिंग में मेरा कितना टोटल रेइनफोर्समेंट यूज हो रहा है। सो आई यूजिंग 936.508। जिस भी ड्राइंग की हेल्प से, जिस भी सारी प्लान की हेल्प से ये शीट प्रिपेयर की गई है, उसमें हम फुटिंग में इतना रेइनफोर्समेंट यूज कर रहे हैं। सो आई विल गिव यू अ डेमोंस्ट्रेशन राइट अवे अभी कि किस तरीके से करते हैं। ये सारी चीजें डिटेल डिस्कशन का पार्ट है कि किस ड्राइंग को यूज किया और कैसे ये सारी चीजें निकाली। वी हैव ड्राइंग्स फॉर दोस, इनको हम देखेंगे आगे, राइट। तो इस तरीके से बार बेंडिंग शेड्यूल की आपकी शीट बनती है, फिर आप फाइनली डिसाइड कर पाते हो लास्ट में, एंड में अगर आप देखोगे कि कितने mm का बार कितना केजी में यूज हुआ, यू विल गेट द रिजल्ट एज वेल। टोटल पूरी बिल्डिंग स्ट्रक्चर में कितना मेरे पास स्टील लग रहा है, तो इतना पूरा स्टील लग रहा है, ओके। तो ये सारी चीजें आपको सीखनी है इन दिस कोर्स, ओके। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर एस्टिमेशन में वापस जाते हो तो नेक्स्ट शीट में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर BOQ बना हुआ है, एंड दिस इज द BOQ बिल ऑफ क्वांटिटी विच विल गिव यू व्हाट, क्या क्या आपका स्कोप है, वर्क ऑफ स्कोप क्या है। BOQ गिव्स यू द आइडिया ऑफ दोस, राइट, कि आपका स्कोप क्या होने वाला है। BOQ इज एन टेंडर डॉक्यूमेंट, यू कैन से, जब आप टेंडर फिल कर रहे होते हैं तो आपको BOQ फिल करना पड़ता है, जहां पर आप सारा रेट एनालिसिस करके क्या करते हो, अपना रेट पुट करते हो कि मैं इस काम को इतने रुपए में करूंगा, राइट। फिर अगर आप क्वालिफाई करते हो, राइट, तो आपको कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड होता है और जो आपकी बिलिंग हो रही होती है वो अप्रूव BOQ के हिसाब से हो रही होती है। तो BOQ में आपको डिस्क्रिप्शन दिया होता है आइटम के, जो आपको करने हैं, किस क्वांटिटी में करने हैं, राइट, उसकी यूनिट क्या होगी, उसका रेट क्या होगा, एंड यू विल मल्टीप्लाई द टोटल क्वांटिटी बाय द अमाउंट, सॉरी बाय द रेट, यू विल गेट द अमाउंट फॉर ईच एंड एवरी डिस्क्रिप्शन ऑफ आइटम, एंड फाइनली इन सारी चीजों को जब आप एड ऑन करते हो तो आपके पास टोटल कितना
आपके पास एस्टिमेटेड अमाउंट आ रहा है उस काम को, उस बिल्डिंग को, उस प्रोजेक्ट को खत्म करने के लिए, वो मिलता है। तो इन दिस वे अगर आप देखोगे यहाँ पर, तो आपको पूरा टोटल अमाउंट कितना खर्चा आ गया इन सारी ड्राइंग्स का यूज करके, जिनका हम यूज करके एक एस्टिमेशन शीट बनाया और उसके बाद उसका बीओक्यू प्रिपेयर किया। तो ये सारी चीजें होती है जो आप क्वांटिटी एस्टिमेशन में करते हो। इसी तरीके से हम जो बार बेंडिंग शेड्यूल शीट देख रहे हैं, वो बार बेंडिंग शेड्यूल बनती है आपकी इस तरीके से शीट, फिर आपके जो भी रेट्स होंगे इससे मल्टीप्लाई होंगे, तो आपको पता चलता है टोटल आप कितना खर्चा करने वाले हो रीइंफोर्समेंट के बारे में। तो लेट्स मूव बैक और जल्दी से एस्टिमेट करते हैं सिंपल तरीके से, किस तरीके से मुझे करना है। तो जो दो इंपॉर्टेंट चीज आती है मेरे पास जब मैंने एस्टिमेशन की शीट देखी, तो व्हाट आई गेट इज कि मेरे लिए इंपॉर्टेंट है नंबर ऑफ स्टील, या मैं बोल दू रेनफोर्समेंट स्टील को निकालना कितने नंबर में यूज हो रहा है, और एक की कटिंग लेंथ क्या होगी, मतलब एक की लेंथ कितनी होगी, और उस एक की लेंथ को अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा नंबर से, तो टोटली मेरे पास क्या आ जाएगा, टोटल रेनफोर्समेंट आ जाएगा। दैट सिंपल, राइट। सो जैसे मैंने वहां पर देखा था कि मुझे आर ए और आर बी दिया हुआ था, राइट। इसी तरीके से अगर मैं इस सिनेरियो की बात करता हूँ, सो आई हैव दीज टू थिंग्स, राइट। ओके, मेरे पास ये कवर क्या होता है, इफेक्टिव कवर क्या होता है, क्या डिफरेंस होता है, ये सारी चीजें बात की बात है। अभी के लिए ये समझो कि क्लियर कवर होता है, ठीक है, और वो क्लियर कवर होता है आपका रीइंफोर्समेंट और कंक्रीट के बीच का डिस्टेंस जो आप, राइट, आप जब शटरिंग लगाते हो और फिर बीच में कंक्रीट पोर करते हो, तो ये डिस्टेंस क्या हो जाता है, फिलअप हो जाता है, राइट। तो आप 1600 में से क्या करोगे, दोनों साइड का क्लियर कवर माइनस करोगे, यहाँ का क्लियर कवर और यहाँ का क्लियर कवर, राइट। और दोनों क्लियर कवर माइनस करने के बाद, इफ यू विल डिवाइड इट बाय सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग एंड यू विल डू द प्लस वन, आपके पास टोटल नंबर ऑफ मेन बार्स निकल के आ जाएंगे, ठीक है। तो इस केस में अगर मैं बोलता हूँ 1600 माइनस क्लियर कवर, अगर मैं बोलता हूँ तो मैं बोलता हूँ फुटिंग के केस में मैं 50 mm क्लियर कवर मान के चल रहा हूँ, तो माइनस 2 मल्टीप्लाइड बाय 50। सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग अगर मैंने बोल दिया, मैं बोलता हूँ 150 है, तो इस कैलकुलेशन को आप करो और प्लस वन कर दो, तो आपके पास नंबर ऑफ मेन बार्स निकल के आ जाएगा, ओके? अब इसी तरीके से जब आप डिस्ट्रीब्यूशन बार, मतलब ये निकाल रहे होगे, तो किसका रेफरेंस लोगे, यू विल टेक द रेफरेंस ऑफ दिस 1200। तो सिर्फ यही चीज चेंज होगी, 1600 की जगह 1200 आ जाएगा, एंड यू विल गेट द नंबर ऑफ मेन बार्स एंड यू विल गेट द नंबर ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन बार्स लाइक दिस, ओके? इस तरीके से आपको नंबर ऑफ मेन बार्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन बार्स क्या करने हैं, कैलकुलेट करने हैं। ये तो बात हो गई नंबर ऑफ बार्स की, कि कितने मेन बार्स थे, कितने मेरे पास डिस्ट्रीब्यूशन बार्स थे, ठीक है। अब प्लस वन क्यों हुआ, ठीक है, व्हाई वी हैव डन प्लस वन, इसके पीछे की कहानी है जो आपको समझनी पड़ेगी, ठीक है। जब आप कटिंग लेंथ बोलते हो, सॉरी, जब आप सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस बोलते हो, इसका मतलब होता है कि अगर ये एक रेनफोर्समेंट बार है और ये एक रेनफोर्समेंट बार है, तो इसके सेंटर से इस बार के सेंटर का डिस्टेंस, ठीक है। तो जब आपने सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस ली, तो आपने ये सबसे साइड वाला बार आधा छोड़ दिया और सबसे साइड वाला बार आधा छोड़ दिया, तो इसी तरीके से आपने यहां से आधा पोर्शन और यहां से आधा पोर्शन छोड़ा, तो क्या करोगे आप, प्लस वन करते हो, राइट। इसको हम प्रैक्टिकली देखेंगे कि अगर अभी किसी को समझ में नहीं आ रहा है ये प्लस वन कैसे आ रहा है, राइट, तो इसको प्रैक्टिकली देखेंगे कि यार कैसे ये प्लस वन आ गया, राइट, एक्चुअल में व्हाई यू नीड टू डू दिस प्लस वन। अभी के लिए आप समझ सकते हो कि फॉर्मूला ये होता है एंड हाउ यू विल कैलकुलेट द नंबर ऑफ मेन बार्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन बार फॉर आइसोलेटेड फुटिंग। उसके बाद जो चीज है वो आती है मेरे पास कटिंग लेंथ निकालना। तो अब ये जो बार दिख रहा है आपको, ये किस शेप में मुड़ा हुआ है, और इस बार की क्या करनी है मुझे, कटिंग लेंथ निकालनी है, ओके। आई नीड टू फाइंड आउट द कटिंग लेंथ ऑफ दिस, कटिंग लेंथ कैसे निकालूंगा, राइट, उसके लिए भी सिंपल फॉर्मूला है मेरे पास, ओके। कटिंग लेंथ ऑफ मेन बार की बात करते हैं सबसे पहले,
है ना. तो मेन बार कैसे पड़ा हुआ था अलोंग द शॉर्टर स्पान, मतलब ये जो डिस्टेंस है वो कितनी है 1200, राइट. तो अगर मैं बोलता हूँ कि ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो क्या है मेरी 1200, पूरी यहाँ से लेकर के यहाँ तक की 1200. तो कटिंग लेंथ कैसे निकलेगी बॉस? ओके, इस 1200 में से मुझे दोनों साइड का क्लियर कवर माइनस करना पड़ेगा. अगर आप ध्यान से देखते हो ये बार यहां से लेकर के यहां तक पड़ा हुआ है, ठीक है. 1200 तो यहां से स्टार्ट हो रहा है और यहां तक जा रहा है, तो दोनों साइड से ये जो क्लियर कवर वाला पोर्शन है यू नीड टू डिडक्ट दैट. तो 1200 माइनस 2 इनटू क्लियर कवर, ठीक है, समझ में आ गया मुझे. तो मेरे पास ये लेंथ मिल गई, यहां से लेकर के यहां तक की जो लेंथ है वो मुझे मिल गई. ओके, प्लस 2 इंटू डेप्थ ऑफ फुटिंग माइनस 4 इंटू क्लियर कवर. ये क्या चीज है ना, ये वाली लेंथ तो मैंने निकाल ली, उसके बाद ये पोर्शन भी तो है और ये भी पोर्शन है. तो अगर मैं इसकी बात करता हूं, ठीक है, तो ये मेरे पास पूरी डेप्थ है फुटिंग की. इस डेप्थ में अगर आप देखोगे और इस पार्ट को अगर आपको एस्टिमेट करना है, इस पार्ट की लेंथ को निकालना है, तो ये टॉप का क्लियर कवर माइनस करना पड़ेगा और ये बॉटम का क्लियर कवर माइनस करना पड़ेगा, है ना. तो अगर मैं यहां से 2 माइनस 2 इंटू क्लियर कवर, अब समझ में आएगा आपको, 2 जाने दो अभी. डेप्थ, पूरी डेप्थ मतलब 300 माइनस 2 इंटू क्लियर कवर, मैंने ऊपर का क्लियर कवर और नीचे का क्लियर कवर माइनस किया तो 2 इंटू 50 कर दिया. ये मेरे पास एक साइड का लेंथ कैलकुलेट हो गया. नाउ इफ आई मल्टीप्लाइड इट बाय 2, मेरे पास दोनों साइड का लेंथ आ गया. तो मैंने इसको क्या किया, इस तरीके से लिख दिया. सिर्फ लिखने का तरीका बदला, जो कैलकुलेशन हुआ सेम हुआ. अब ये सारी चीजें तो आ गई मेरे को समझ में कि मैंने नीचे वाला जो मेरा बार का लेंथ था वो निकाल लिया, जो साइड साइड पे बार था उसका लेंथ निकाल लिया. उसके बाद ये सारी चीजें करने के बाद मुझे क्या करना है, आई नीड टू डू द बेंड डिडक्शन, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, आपको भूलना नहीं है. यू नीड टू डू द बेंड डिडक्शन. तो बेंड डिडक्शन यहाँ पर अगर आप बेंड देखते हो तो दो बेंड है, एक ये बेंड है एक बार में और ये बेंड है एक बार में. तो एक बार में दो बेंड है और दोनों कितने हैं 90 डिग्री. 90 डिग्री में हम डिडक्शन कितना करेंगे, 2d, राइट. तो 2 मल्टीप्लाइड बाय 2d हमने किया और इस तरीके से हमें कटिंग लेंथ मिल गई मेन बार की. इसी तरीके से आप कटिंग लेंथ निकालोगे डिस्ट्रीब्यूशन बार की, सिर्फ डायमेंशन चेंज होगा 1200 से 1600. दैट्स ऑल, यू हैव गॉट द कटिंग लेंथ, यू हैव गॉट द टोटल नंबर ऑफ बार, राइट. नाउ यू विल गो बैक टू द शीट. ओके, राइट, we'll go back to the sheet and let's go to the top. जो दो important चीजें थी वो मेरे पास total number of bar निकालना था और cutting length निकालना था. उसके बाद मुझे unit weight पता ही है d square upon 162 से, ठीक है. मैंने total length के लिए क्या कर दिया, number of bars मतलब number of main bars और distribution bar along the x direction along the y direction क्या है, main bar and distribution bar. तो आपको number of bars से cutting length को आपने multiply किया and you have got the total length, right. इसी तरीके से आपने मेन और डिस्ट्रीब्यूशन बार दोनों के लिए निकाल लिया एंड दिस इज द फाइनल कैलकुलेशन. आपने उसको यूनिट वेट से मल्टीप्लाई किया, आपके पास टोटल क्या आ गया, वेट आ गया, राइट. सो दिस इज हाउ यू विल डू द बार बेंडिंग शेड्यूल. इसको डिटेल में हम समझेंगे किस तरीके से करना है, राइट. सो ये एक छोटा सा डेमोन्स्ट्रेशन था. उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे SOR शेड्यूल ऑफ रेट और BOQ के बारे में. तो जैसा कि मैंने आपको पहले बोला, आई टोल्ड यू लाइक what is BOQ, bill of quantity, right, and SOR schedule of rate. So you'll calculate the quantities jaise humne abhi footing ki nikali. Uske baad aap kya karoge, us estimation sheet se, right, you can prepare a BOQ, right, bill of quantity. Ya aap jab bhi tender fill karte ho aapko blank BOQ milta hai jisme aapko description diye honge, quantity di hogi, and they will ask you to put down their rate. Aapke apne rate आपको रखने पड़ेंगे कि मैं इस काम को इतने रुपए में करूंगा. तो आप रेट एनालिसिस करते हो, जिसके लिए हमको रेट एनालिसिस आना चाहिए, पढ़ना चाहिए, राइट. और उसके बाद हमको समझ में आता है कि अच्छा इसका रेट एनालिसिस करना है, ठीक है, और इसको मैं इस काम को इस पर्टिकुलर अमाउंट में करूंगा, इतने पैसे लूंगा इसको काम करके करने के लिए. और फिर वो BOQ आप सबमिट करते हो. अगर आप कॉन्ट्रैक्ट जीतते हो, मतलब आप टेक्निकली और फाइनेंशियली साउंड करते हो और इवेल्यूशन क्राइटेरिया को फुलफिल करते हो, यू विल गेट द कॉन्ट्रैक्ट एंड देन योर बिलिंग विल बी डन विद द हेल्प ऑफ दैट BOQ, जो भी आपके रेट नेगोशिएशन के बाद या जो भी चीजें हैं उनके बाद फाइनलाइज होंगे. तो BOQ से आपको डिस्क्रिप्शन ऑफ वर्क पता चलता है, आपको ये पता चलता है किस काम को करने का आपको कितना पैसा मिल रहा है. SOR क्या है, आप
शेड्यूल ऑफ रेट डॉक्यूमेंट फॉर सीपीडब्ल्यूडी और सारे पीडब्ल्यूडी के लिए, आपको हर एक टाइप ऑफ कंस्ट्रक्शन वर्क के लिए, राइट अगर हम बिल्डिंग स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं तो ये बिल्डिंग के सारे वर्क्स हैं, अगर आप रोड में हाईवेज में जाओगे तो उसके लिए अलग से SOR है, राइट तो हर एक काम को करने के लिए उसके यहाँ पर आपको descriptions अवेलेबल हैं और उसके लिए आपको rates अवेलेबल हैं, तो यू कैन टेक reference ऑफ these rate, है ना। ऐसा नहीं है कि जो पैसा मिलेगा PWD से या CPWD से वो यही पैसा मिलेगा आपको काम करने का, नो दिस इज जस्ट फॉर द रेफरेंस, जो पैसा मिलेगा वो जो BOQ अप्रूव्ड हुआ है उसके हिसाब से मिलेगा, गेटिंग इट। तो दिस इज द डिफरेंस जो आपको पता होना चाहिए कि रेट्स दिए होते हैं आपको डिफरेंट टाइप्स ऑफ वर्क के SOR में, और BOQ इज एन कॉन्ट्रैक्ट डॉक्यूमेंट, आप बोल सकते हो टेंडर डॉक्यूमेंट है, जो आप अप्रूव होता है जो आपका फाइनल, उससे आपको डिस्क्रिप्शन ऑफ वर्क पता चलता है कि आपको क्या क्या काम करना है। जब हम बिलिंग पढ़ेंगे तो हम पढ़ेंगे सब्स्टिट्यूशन आइटम क्या होता है, एक्स्ट्रा रेट आइटम क्या होते हैं, लॉट ऑफ अदर थिंग्स, तो समझ में आएगा आपको चीजें, यू विल बी एबल टू रिलेट दोस थिंग्स। नाउ लेट अस क्विकली जंप टू द लास्ट टॉपिक विच इज RA बिल्स एंड मोबिलाइजेशन एंड मटीरियल रिकंसिलेशन, ठीक है, इसके बारे में बात करते हैं एंड देन वी विल डिस्कस अबाउट कि हम डिटेल में क्या पढ़ने वाले हैं एंटायर कोर्स में, राइट उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। नाउ RA बिल्स, अगर मैं RA बिल्स की बात करता हूँ, सो व्हाट इज RA बिल्स, रनिंग अकाउंट्स बिल्स, ठीक है, तो बेसिकली सिंपल सा फंडा है, राइट कि आपने काम को किया उसके लिए आपको पैसा चाहिए, है ना, क्लाइंट से पैसा चाहिए, तो आप क्या करोगे, यू विल रेज रनिंग अकाउंट बिल्स, है ना, जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है, 15 दिन में 20 दिन में 1 महीने में, या आपके पास ये भी कंडीशन हो सकती है कि इतने मिनिमम आपका इतना काम होना चाहिए तब आप बिल रेज कर सकते हो, तो मंथ बाय मंथ आप इस तरीके से बिल रेज करते हो, उसको आप बोलते हो क्या, RA बिल, है ना। कंस्ट्रक्शन बिल्स को अगर हम देखते हैं तो कंस्ट्रक्शन बिल्स आर द रिक्वेस्ट डिमांड मेड बाय द कॉन्ट्रैक्टर टू द क्लाइंट फॉर क्लेम ऑफ हिज एक्सपेंसेस फॉर ऑल वर्क डन एट साइट प्रोक्योरमेंट सर्विसेज इन रिटर्न विद ऑल सपोर्टिंग रिकॉर्ड एंड डॉक्यूमेंट। तो आपको समझना ये जरूरी है कि इस टाइप के कॉन्ट्रैक्ट में RA बिल के साथ और कौन से एडिशनल डॉक्यूमेंट लगने हैं, उनको समझना जरूरी है बिलिंग के पर्पज से, राइट और भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो बिलिंग में हम कवर करेंगे। तो RA बिल, रनिंग अकाउंट बिल ऑन मंथली बेसिस और मे बी 15 days, 20 days एक्सेट्रा एज पर एग्रीमेंट, इन सर्टन केसेस लिमिट इज ऑल्सो डिफाइंड एज मिनिमम RA बिल वैल्यू शुड नॉट बी लेस देन पर्टिकुलर अमाउंट। जैसा कि मैंने आपको बोला, आपको ये भी फिक्स किया जा सकता है कि कम से कम 10 लाख का बिल रेज होगा, उससे कम का काम किया होगा तो बिल रेज नहीं कर सकते हो, पहले 10 लाख का काम करो फिर बिल रेज करना, राइट सो दिस कुड ऑल्सो बी द केस, राइट। तो इस तरीके से RA बिल्स आपको समझ में आया कि क्या होता है, जो भी आपने साइट में काम किया उस काम के हिसाब से आप बिल प्रिपेयर करते हो और आप पैसे लेते हो क्लाइंट से, जो भी आपने काम किया उसके बिल, उसके रिगार्डिंग, राइट जो फाइनल, जो लास्ट आपका बिल होगा उसको आप बोल देते हो फाइनल बिल, मतलब आपने सारा काम किया जो सबसे लास्ट काम का बिल होगा दैट विल बी कॉल्ड एज फाइनल बिल, सिंपली, राइट। नाउ दो और कॉन्सेप्ट है हमारे पास, रिकंसिलेशन एंड मोबिलाइजेशन एडवांस। उसके अलावा गाइस जो हमें बिलिंग में पढ़ना है, ठीक है, बिलिंग में बहुत सारी चीजें हमें पढ़ना है कि लेबर प्राइस एस्केलेशन क्या होता है, राइट, मटेरियल प्राइस एस्केलेशन क्या होता है, क्या फॉर्मूला यूज होता है, कॉन्ट्रैक्ट में क्या दिया होता है, प्राइस एस्केलेशन होता क्या है, राइट, चेंज ऑर्डर क्या होते हैं, ठीक है, एक्स्ट्रा आइटम्स क्या होते हैं, BOQ कैसे चेंज होता है, चेंज ऑर्डर की कंडीशन अप्लाई कब होती है, राइट, बिलिंग में आप कब बोलते हो कि चेंज ऑर्डर की रिक्वेस्ट सबमिट करनी पड़ेगी, एक्स्ट्रा आइटम क्या होता है, सब्स्टिट्यूट आइटम क्या होता है, रेट ओनली आइटम क्या होते हैं, डेविएशन इन क्वांटिटीज क्या हो जाती है, राइट, BOQ में। उसके बाद हम पढ़ेंगे सिक्योर एडवांस क्या होता है, राइट, मोबिलाइजेशन एडवांस क्या होता है, राइट, इंपॉर्टेंट टेंडर क्लॉज LOI, LOA क्या होता है, कंप्लीशन पीरियड, मोबिलाइजेशन पीरियड, DLP पीरियड, लिक्विडिटी डैमेज, राइट, वर्चुअल कंप्लीशन, सक्सेसफुल कंप्लीशन, व्हाट आर ऑल दीज थिंग्स, यही चीजें हैं जो आपको बिलिंग में सीखनी है, अदरवाइज बिलिंग इज व्हाट, सिंपली आपने काम किया मल्टीप्लाई कर दिया पैसे से, टोटल अमाउंट आ गया, बिल बन गया, है ना। बिल क्या है सिंपल तरीके से, तो यही है बिल ना, बट वेन यू आर एट दैट पर्टिकुलर पोजिशन यू नीड टू नो ऑल दीज थिंग्स, ये सारी चीजें होती क्या है, कितने टाइप्स ऑफ बिल होते हैं, कौन से सपोर्टेड डॉक्यूमेंट लगाते हो आप RA बिल में, राइट, टैक्स इनवाइसेस होनी चाहिए, रिक्वेस्ट ऑर्डर, रिक्वेस्ट लेटर होना चाहिए कंपनी के लेटर हेड में, सर्टिफिकेट ऑफ पेमेंट, एब्स्ट्रैक्ट शीट क्या होती है, मेजरमेंट शीट क्या होती है, बार बेंडिंग शेड्यूल भी लगाना है, रिकंसिलेशन लगाना है आपको, लेबर कंप्लाइंसेस लगाने हैं, ठीक है, मेजर वैल्यू कॉन्ट्रैक्ट होगा तो ये सारे डॉक्यूमेंट लगेंगे, बैंक गारंटी क्या होती है, ठीक है, इसी तरीके से ये सारी चीज़ें आपको समझनी जरूरी है जो हम आने वाले टाइम पे डिस्कस करेंगे इन टर्म्स ऑफ बिलिंग। अभी के लिए
मोबिलाइजेशन एडवांस और रिकंसिलेशन की बात करते हैं, तो अगर मैं मोबिलाइजेशन एडवांस की बात करता हूँ राइट, सो मोबिलाइजेशन रिफर्स टू द एक्टिविटीज रिसोर्सेस अरेंजमेंट कैरिड आउट बाय द कॉन्ट्रैक्टर प्रियर टू द कमेंसमेंट एंड साइड बाय द क्लाइंट एंड डेवलपर. मोबिलाइजेशन एडवांस इज अ रिकवरेबल एडवांस पेमेंट 10% ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू मेड टू द कॉन्ट्रैक्टर एट द टाइम ऑफ अवार्ड ऑफ वर्क. इट कैन बी पेड इन टू वन टू और मोर इंस्टॉलमेंट अगेंस्ट सबमिशन ऑफ इक्विवेलेंट अमाउंट ऑफ सिक्योरिटी एज डीजी और कॉर्पोरेट गारंटी. क्या है ये चीज? आपको एक कॉन्ट्रैक्ट मिला, आप कॉन्ट्रैक्टर थे, मैं क्लाइंट हूँ, ठीक है. आपको साइट पे मोबिलाइज करना पड़ता है सबसे पहले, मतलब जहां आप काम करने वाले थे वहां जाकर के क्लीन करोगे, ऑफिस सेटअप करोगे, स्टोर बनाओगे, सारी चीजें करोगे, प्लांट सेटअप करना पड़ सकता है. तो इन सारी चीजों के लिए आपको कुछ अमाउंट की जरूरत पड़ेगी. डेफिनेटली आप मेरा काम करने जा रहे हो तो मैं आपको बोलता हूँ कि यार डिपेंड्स कि 10% भी हो सकता है, 15% भी हो सकता है, 20% भी हो सकता है. वो कॉन्ट्रैक्ट में डिफाइन होगा कितना मोबिलाइजेशन एडवांस है. मैं आपको मोबिलाइजेशन एडवांस दे दूंगा, ठीक है, और मैं बोलूंगा मैं इस पैसे की रिकवरी आपके आरए बिल से करता जाऊंगा. तो मुझे समझना ये है बिलिंग इंजीनियर के तौर पे कि रिकवरी होती कैसे है, ये कैलकुलेशन कैसे काम करता है ना, कि आप पता चला बिल रेज कर रहे हो 6 लाख का, आ रहा है 4 लाख तो क्यों आ रहा है ना, उसने तो लिख के दिया मोबिलाइजेशन रिकवरी हो रही है आपकी, आपको कैलकुलेशन ही नहीं समझ में आ रहा है जो कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ है. सो यू नीड टू अंडरस्टैंड कि हाउ दिस वर्क्स ना. तो मोबिलाइजेशन एडवांस क्या है, जो क्लाइंट आपको इनिशियली एडवांस पे करता है कि सो दैट यू कैन मोबिलाइज योरसेल्फ, है ना, आप जाकर के वहां पे सेटअप कर सकते हो सारी चीजें. जब आप काम करते जाओगे और बिल रेज करते जाओगे तो मैं उस पैसे को क्या करता जाऊंगा, डिडक्ट करता जाऊंगा, है ना, अकॉर्डिंग टू द कंडीशंस व्हिच आर गिवन इन द कॉन्ट्रैक्ट. अब मोबिलाइजेशन एडवांस ऐसे ही नहीं मिल जाएगा, उसके लिए आपको बैंक गारंटी सबमिट करनी पड़ती है स्टार्टिंग में. इंश्योरेंस, बैंक गारंटी, कॉर्पोरेट गारंटीज, ये सब क्या चीजें हैं, ये सारी डिटेल्स में बाद में चर्चा करेंगे. अभी के लिए सिर्फ मोबिलाइजेशन एडवांस क्या है उसकी डेफिनेशन आपको समझ में आई. और एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं कि मेरे कॉन्ट्रैक्ट में मान लो एक क्लॉज दी हुई है, रिकवरी शैल बी स्टार्ट अपॉन कंप्लीशन ऑफ 20% ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू ऑफ वर्क डन इन आरए बिल्स ऑनवर्ड्स शैल बी फुल्ली रिकवर्ड ऑन कंप्लीशन ऑफ 80% ऑफ वर्क डन ऑन कॉन्ट्रैक्ट. अब मेरा कॉन्ट्रैक्ट बोल रहा है कि जब आप 20% काम कर लोगे अपना, है ना, 20% आपका जो आरए बिल है वो रेज हो जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू कंप्लीट हो जाएगी, इतना आप काम कर लोगे, उसके बाद से मैं आपसे रिकवरी करना चालू करूंगा. और कब तक करूंगा, जब तक कि आप 80% काम कर लेते हो, है ना. तो अगर मैं बोलता हूँ कि मेरा जो टोटल कॉन्ट्रैक्ट था वो 10 करोड़ का था, तो मेरा मोबिलाइजेशन कब से स्टार्ट होगा रिकवर होना, जब मैं 20% काम कर लूंगा, मतलब मैं क्या कर लूंगा, 2 करोड़ का काम कर लूंगा. कब तक होगा, 80% तक, मतलब नेक्स्ट 60% जब मैं और कर लूंगा, इसका मतलब 6 करोड़ का काम और कर लूंगा. जैसे ही मेरा 80% जाएगा, 8 करोड़ का काम हो जाएगा, मेरी रिकवरी बंद हो जाएगी. मतलब बीच का जो 6 करोड़ वाला मामला था, यहां पर मेरी रिकवरी होनी है, राइट. तो टोटल वैल्यू ऑफ कॉन्ट्रैक्ट इज 10 करोड़. मोबिलाइजेशन एडवांस कितना दिया है मुझे, 10% दिया है, तो 0.1 मल्टीप्लाइड बाय दिस वैल्यू, है ना, तो इतना मुझे मोबिलाइजेशन एडवांस मिला है. ओके, कितना मिला है, 1 करोड़, 10%. अब इसको रिकवर करना है, और रिकवर कब की फुल वैल्यू कितनी है, राइट, 60 करोड़. ये बीच का जो पोर्शन है 20 से 80% वाला, ये 6 करोड़, इससे ही तो रिकवर करेगा, है ना. तो परसेंटेज ऑफ रिकवरी क्या हो गया हर एक आरए बिल से, ये समझना जरूरी है. क्योंकि आप बिल रेज कर रहे होगे, उसमें से 16.67% हर बिल से क्या हो जा रहा होगा, डिडक्ट हो जा रहा होगा मोबिलाइजेशन एडवांस, राइट. तो ये रिकवरी परसेंटेज कैसे निकल के आया, फुल्ली रिकवर कितना करना है, ठीक है, किस वैल्यू में करना है फुल्ली रिकवर, ठीक है, मतलब आपका मोबिलाइजेशन एडवांस कितना था, 10 करोड़, इसको रिकवर कितने में से करना है, इतने में से. सो यू विल डिवाइड इट एंड यू विल गेट द रिकवरी परसेंट विच इज 16.67. अब पहला आरए बिल आपने 2 करोड़ का मान लो रेज कर दिया, तो यहाँ पर दिया हुआ था 20% काम में, कोई आरए बिल मतलब उसमें से कोई डिडक्शन नहीं होगा, तो नो डिडक्शन. आपने सेकेंड आरए बिल फिर से रेज किया, मान लो आपने 6 करोड़ का रेज कर दिया, ओके, तो 6 करोड़ में से आप डिडक्शन होगा, तो डिडक्शन कितना होगा, 16.67%. तो यू नीड टू फाइंड आउट, तो ये 16 point, ठीक है, अगर आप यहां पर देखते हो तो दिस इज D18, एंड व्हाट इज D18, दिस रिकवरी परसेंटेज 16.67 मल्टीप्लाइड बाय D20 माइनस D19, मतलब सेकेंड आरए बिल माइनस फर्स्ट आरए बिल, ठीक है. तो जो सेकेंड आरए बिल, मतलब सेकेंड आरए बिल तो जो था उसमें से आपने तब तक आपने 6 करोड़ का काम कर लिया है,
ठीक है, और पहला आर ए बिल आपका 2 करोड़ का था, तो जो सेकेंड आर ए बिल में काम हुआ है वो एक्चुअल में 4 करोड़ का हुआ है, सॉरी, ठीक है जी हाँ, वो आपका कितने का हुआ है, 4 करोड़ तक का हुआ है, ठीक। वो 4 करोड़ में से आपका 16.67 क्या हो जाएगा, रिकवर हो जाएगा, दैट विल बी डिडक्टेड एंड दैट विल बी कॉल्ड एज रिकवरी ऑफ मोबिलाइजेशन एडवांस, ठीक है। तो ये एक छोटा सा एग्जाम्पल था जो आपको समझना था कि कैसे परसेंटेज निकलता है, ताकि आपको ये समझ में आए एज अ बिलिंग इंजीनियर कि यार इतना जो परसेंटेज है वो हर बार डिडक्ट कर लिया जा रहा है बिल से, है ना। तो आपको कैश फ्लो भी उस हिसाब से मेंटेन करना है ना। मान लो आपको ये पता है कि यार जो मेरा लेबर एक्सपेंसेस और ये सारी चीजें आ रही हैं वो हर महीने एक्स अमाउंट आ रहा है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो फाइनली मेरे पास इनहैंड आएगा, जैसे आप अपनी सैलरी में फाइंड आउट करते हो कि यार इनहैंड कितनी आ रही है सैलरी जिससे मुझे खर्चा चलाना है, तो वैसे आपको समझना ये जरूरी है कि जब आपको मोबिलाइजेशन डिडक्ट हो रहा है तो मेरे पास इन हैंड कितना आ रहा है कैश, ये सब तो डिडक्ट हो रहा है राइट, ये तो उधार ही था, तो मेरे पास कितना इन हैंड आ रहा है जिससे मैं अपना कैश फ्लो मेंटेन कर सकूं, ये चीजें समझना जरूरी है। इसलिए आपको मोबिलाइजेशन एडवांस समझना जरूरी है, इसकी रिकवरी किस तरीके से काम करती है ये समझना जरूरी है। उसके बाद एसओपी, जो आप पूरा बिल बनाते हो इस तरीके से बनाते हो जिसको हम बाद में मतलब डिस्कस करेंगे, ठीक है। SGST क्या होता है, CGST कितना होता है, ठीक है राइट, सिक्योरिटी अमाउंट क्या होता है, DDS क्या होता है, मोबिलाइजेशन एडवांस, पेनाल्टी, रिटेंशन मनी, ये सारी चीज़ें होती क्या है, फाइनली किस तरीके से आपका बिल बनता है, कुछ इस तरीके से बिल दिखाई देता है आपका, ठीक है। आरए बिल जिसको आप बोलते हो या जिसको आप समरी ऑफ पेमेंट SOP और COP भी बोलते हो, ठीक है, ये सारी चीज़ें बिलिंग का पार्ट है। रिकंसलेशन की अगर मैं बात करता हूँ तो रिकंसलेशन शीट कुछ इस तरीके से दिखती है। अगर मेरे पास मान लो मटेरियल था और मुझे क्वांटिटी, जो मेरे पास कंक्रीट है लेट सपोज, ठीक है, इन मैट्रिक टर्म्स, उसका रिकंसलेशन करना है। रिकंसलेशन करते क्यों है, लाइक व्हाट इज रिकंसलेशन फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है। तो आप ये मान सकते हो कि रिकंसलेशन इज नथिंग बट कि आप ये इंश्योर करने की कोशिश कर रहे हो उससे कि कितना मेरे पास आया था, कितना मैंने यूज किया, कितने मेरे पास बचा होना चाहिए, और अगर उसमें कोई डेविएशन नजर आता है तो इसका मतलब है कि आप कहीं ना कहीं वेस्टेज कर रहे हो, और इसलिए आप समय समय पर रिकंसलेशन करते रहते हो ताकि आप अपने वेस्टेज को भी कंट्रोल कर सको। और कभी कभी ऐसा होता है कि जैसे आपको रेनफोर्समेंट हो गया, आपको सीमेंट हो गई, वो क्लाइंट प्रोवाइड करता है, तो क्लाइंट जब प्रोवाइड कर रहा है तो इसका मतलब तो ये नहीं है ना कि आप कुछ भी मटेरियल यूज करो, कितना भी यूज करो, कितना भी वेस्टेज करो, उसको लॉस होगा। तो अगर आप एक सर्टेन लिमिट से ऊपर वेस्टेज करते हो तो वो क्या करेगा, पेनाल्टी लगाएगा आपको, है ना। तो रिकंसलेशन हम इसलिए करते हैं कि हमको ये पता चले कि हमारा जो एक्चुअल डेविएशन हो रहा है, मतलब जो परमिसिबल वेस्टेज लिमिट थी और जो हम वेस्टेज कर रहे हैं उसमें डिफरेंस कितना है ना, तो हमको पेनाल्टी कितनी लगेगी। ये सारी चीजें हम कॉन्ट्रैक्ट में पढ़ेंगे, मतलब कॉन्ट्रैक्ट जब हम छोटा सा पार्ट उसका डिस्कस कर रहे होते हैं कि क्या कैसे रिकंसलेशन की जो परमिसिबल लिमिट्स हैं वो दी होती हैं, और वो सारी चीजें पढ़ेंगे तब आपको क्लियर होगा। अभी एक सिंपल से एग्जांपल से मैं समझने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैट्रिक टर्म्स में आपके पास डिफरेंट डिफरेंट डाया है, ये डाया और बार्स हैं, ये मैट्रिक टर्म में यूनिट्स हैं उनकी, इतना आपको क्वांटिटी साइड पे आई हर एक बार की, ये टोटल क्वांटिटी थी 846.314 राइट, जो प्रीवियस बिल हो गया, तो आपने इतना तो काम कर दिया तभी आपने उसको बिल किया, तभी आपने उसका पैसे मांगा और तभी उसकी बिलिंग हुई राइट। सो दिस इज द प्रीवियस बिल अमाउंट, दिस बिल मतलब इस पर्टिकुलर करेंट मंथ का जो बिल है वो, तो टोटल अगर आप क्यूमुलेटिव देखते हो तो आउट ऑफ 846, 602 का बिलिंग हो चुका है। सो ये तो जो क्वांटिटी है वो यूज हो चुकी है। आपके पास स्टॉक में इतना अवेलेबल है आपके स्टोर में 86 मैट्रिक टन, जो कहीं पर काम चल रहा है, कहीं ना कहीं वर्क इन प्रोग्रेस होगा और वहां पे भी रेनफोर्समेंट आपने साइट पे भेज दिया होगा, तो व्हाट इज वो है 58.21, है ना, इतना आपके पास रेनफोर्समेंट कहीं ना कहीं पड़ा हुआ है, साइट पे यूज हो रहा है, और ये डेविएशन है गाइस राइट। इफ यू विल फाइंड आउट दिस डिफरेंस जो है राइट, ए माइनस बी माइनस सी माइनस डी, मतलब जो टोटल आया आपके पास साइट पे वो, जिसकी बिलिंग हो गई वो, जितना आपके पास स्टॉक में अवेलेबल है वो, और जितना वर्क इन प्रोग्रेस है वो, तो ये टोटल डिफरेंस आ गया और ये डिफरेंस की परसेंटेज है ना, हमें समझना यहाँ पर जरूरी है। टोटल स्टील हमारे पास आज तक कितनी आई, 846। टोटल स्टील कंज्यूम कितनी हो गई, 602.594, है ना, इतनी की बिलिंग हो चुकी है, कंज्यूम हो चुकी है। जो काम चल रहा है कहीं पर वहां पर कितनी है, 58.21, मतलब ये तो हम श्योर शॉट है कि ये हम यूज कर रहे हैं, है ना।
तो जब हम इतनी यूज कर रहे हैं तो मेरे पास नेट बैलेंस कितनी बचनी चाहिए, इतनी टोटल आई थी 846 में, अगर मैं 602 और 558 को माइनस कर दूं तो इतनी मेरे पास एक्चुअल में स्टील बचनी चाहिए 185.51 मैट्रिक टन, बट एक्चुअल में जब मैं स्टोर में देखता हूं तो मेरे पास बची हुई कितनी है 86 ओनली, तो मैंने वेस्टेज कितना कर दिया, वेस्टेज कर दिया मैंने 99.51, मतलब 185 माइनस 86, इतना मैंने वेस्टेज कर दिया है गाइस, और ये वेस्टेज परसेंटेज कितना है 99.51 डिवाइडेड बाय दिस वैल्यू 602 प्लस 558, इतना आपका नेट परसेंटेज है, तो कितना परसेंटेज वेस्टेज हुआ 15.06% स्टील रेनफोर्समेंट वेस्ट हुआ, पर परमिसिबल वेस्टेज लिमिट कितनी थी, क्लाइंट ने आपको बोला था कि आप 2.5% से ज्यादा वेस्ट नहीं कर सकते, आपने कितना किया है 15 राइट, तो आपने इतना वेस्ट कर दिया, तो एक्सीड कितना हुआ है आपका 15.06 माइनस 2.5 12.56 राइट, एक्सीडेड वैल्यू निकालोगे आप तो क्या करोगे 12.56 मल्टीप्लाइड बाय G14 प्लस G15, मतलब ये जो आपने यूज किया एक्चुअल में कंज्यूम किया, ठीक है, तो ये आपके पास निकल के आ गया कि 82.9899 मैट्रिक टन आपका वेस्टेज अमाउंट है, ठीक है। सो उसके बाद अगर आप देखते हो कि तो जो आपका ये आपके पास मैट्रिक टन में आ गया कि इतना आपने वेस्ट किया, अब हर एक मैट्रिक टन के लिए, ठीक है, जो आपसे अमाउंट रिकवर किया जाएगा या आप जिसको बोल सकते हो पेनाल्टी, वो इतनी है, तो आप इन दोनों को जब मल्टीप्लाई करोगे तो इसका मतलब ये है कि जो आपसे रिकवरी होगी, जो आपकी पेनाल्टी होगी, वो इतना अमाउंट आपसे रिकवर कर लिया जाएगा बिल में, क्योंकि आपने जो वेस्टेज था वो परमिसिबल लिमिट से ज्यादा वेस्ट कर दिया है, आपको अलाउ था सिर्फ 2.5% का वेस्टेज और आपने किया है 15.06 का, इसलिए रिकंसिलेशन जरूरी है कि आप ये इंश्योर कर पाओ कि कितना वेस्टेज लिमिट है और कितना वेस्टेज कर रहे हो, कितना आपने कंज्यूम किया है, कितने की बिलिंग हो गई है, कितना स्टोर में अवेलेबल है, इससे आप ना कि वेस्टेज अपनी प्रोक्योरमेंट प्लानिंग को भी सुधार सकते हो कि मेरे पास बचा इतना है, मुझे इतना और चाहिए, ये सारी चीजें, दैट्स व्हाई वी डू द रिकंसिलेशन राइट। तो ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे जो हमें समझना जरूरी था, जो हमने आज की डेट पे डिस्कस किए। अब एक बार नजर डालते हैं कि यार लाइक विल बी सून लॉन्चिंग द 1 month कोर्स ऑन दिस राइट, और जब हम इस पूरी चीजों को 1 month में पढ़ेंगे तो और कौन सी चीजें हैं राइट जो हम डिस्कस करने वाले हैं, जो हम पूरे इस 1 month में कवर करेंगे। तो जो हमारा लेआउट पार्ट है, किस तरीके से हम लेआउट परफॉर्म करते हैं, आपने एक सिनारियो देखा, देयर आर लॉट ऑफ डिफरेंट सिनारियोज विच नीड टू अंडरस्टैंड कि कौन कौन से डिफरेंट सिनारियोज हो सकते हैं लेआउट के लिए, वो सारे हम पढ़ेंगे। सर्वे वर्क पढ़ेंगे, कौन कौन से टाइप्स ऑफ सर्वे होते हैं, किस तरीके से ऑटो लेबल को रीड करते हैं, किस तरीके से स्टाफ रीडिंग करते हैं ऑटो लेबल मशीन से, किस तरीके से RL रिड्यूस लेबल लेते हैं, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस किस तरीके से निकालनी है उसकी हेल्प से, परफॉर्मिंग सर्वेइंग एंड एलिमिनेटिंग द एरर्स, किस तरीके से एरर्स वगैरह आप उसमें एलिमिनेट करते हो, प्रोफाइल लेवलिंग क्या होती है गाइज राइट, जो आप हाईवेज में भी पढ़ते हो जब ड्रेन वगैरह कर रहे होते हो तो प्रोफाइल लेवलिंग किस तरीके से बनाते हो, ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे। कैलकुलेशन ऑफ अर्थवर्क विद द हेल्प ऑफ सर्वे राइट, कंटूर किस तरीके से, कंटूर मैपिंग किस तरीके से एक्सेल में पढ़ते हो, ये सारी चीज़ें सर्वे में कवर होंगी राइट। तो हम लेआउट कर रहे होंगे पूरा, सर्वे वर्क पढ़ रहे होंगे, क्वांटिटी एस्टिमेशन किस तरीके से ड्राइंग्स को रीड करना है, कंप्लीट क्वांटिटी एस्टिमेशन पढ़ेंगे साइट क्लीनिंग से लेकर के फिनिशिंग वर्क तक, एस्टिमेशन अकॉर्डिंग टू ISO 1200 राइट। यहाँ पर बहुत सारे डिफरेंट टाइप्स ऑफ यू नो ISO कोड के पार्ट होते हैं, तो हम उन सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे राइट। डिस्कसिंग ऑफ इंपॉर्टेंट पार्ट्स ऑफ ISO कोड, प्रिपरेशन ऑफ BOQ एंड एज पर SOR डॉक्यूमेंट, एस्टिमेशन शॉर्टकट शीट्स है ना, हम टेम्पलेट भी बनाएंगे कि किस तरीके से शॉर्टकट टेम्पलेट आप बना सकते हो, यू विल सी हियर राइट ओके। इस तरीके से ये स्टेयर केस के लिए एक शॉर्टकट टेम्पलेट है, यू जस्ट नीड टू पुट द डायमेंशंस हियर एंड यू विल गेट द वैल्यू राइट। तो इस तरीके से शॉर्टकट शीट किस तरीके से बनानी है वो पढ़ेंगे, एस्टिमेशन के लिए भी और बार बेंडिंग शेड्यूल के लिए भी राइट। लेबर कैलकुलेशन किस तरीके से करते हो आप प्रोडक्टिविटी शीट्स के अनुसार, वेस्टेज लिमिट कितनी होती है कॉन्ट्रैक्ट्स में, रेट एनालिसिस टाइम करते हो तो कितनी आपको वेस्टेज लिमिट लेनी है, कितनी CPWD के हिसाब से अलाउबल लिमिट होती है वो पढ़ेंगे, मटेरियल रिकंसिलेशन क्या होता है उसके बारे में और डिटेल में पढ़ाई करेंगे, ये सारी एक्टिविटीज होंगी हमारी जिनको हम एस्टिमेट कर रहे होंगे। क्वांटिटी सर्वे पढ़ेंगे क्वांटिटी एस्टिमेशन के बाद, कि जैसे आपने कॉन्क्रीट की एस्टिमेशन कर ली, अब उस कॉन्क्रीट में से सीमेंट सैंड एग्रीगेट किस तरीके से कैलकुलेट करना है राइट।
बार बेंडिंग शेड्यूल किस तरीके से बनाना है, ये सारे कंपोनेंट्स जो हमने डिस्कस किए, कैसे इनका बार बेंडिंग शेड्यूल प्रिपेयर करना है। आईएस कोड में जो इम्पोर्टेंट आपके वर्क्स होते हैं लाइक अर्थ वर्क, कॉन्क्रीट, प्लास्टर वर्क, पेंट, पेविंग, फ्लोरिंग, फिनिशिंग, डैडो स्कर्टिंग, पेंट पॉलिशिंग, फोम वर्क, ये सारे जो इम्पोर्टेंट आपके पार्ट्स हैं आईएस कोड 1200 के, राइट, देयर आर टोटल 28 पार्ट्स, बट जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जो हमको एज अ क्वालिटी सर्वेयर आपके मोस्ट ऑफ द टाइम आप यूज़ कर रहे होगे, उन सारी चीज़ों के बारे में, इम्पोर्टेंट रूल्स एंड रेगुलेशंस के बारे में बात करेंगे, राइट, रेट एनालिसिस करेंगे इन सारी चीज़ों का, ओके, रेट एनालिसिस अकॉर्डिंग टू DAI डॉक्यूमेंट, कंक्रीट वर्क का, पेंट वर्क का, टाइल, ब्रिक वर्क, प्लास्टर, इन सब चीज़ों का रेट एनालिसिस करेंगे। बिलिंग में ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे, बेसिक्स ऑफ बिलिंग, RA बिल्स, इंपॉर्टेंट क्लॉज, मोबिलाइजेशन एडवांस, सिक्योर एडवांस, सब्स्टिट्यूट आइटम, एक्स्ट्रा आइटम्स, चेंज ऑर्डर, प्राइस एस्केलेशन, DAI डॉक्यूमेंट, समरी ऑफ SOP एंड COP, मटेरियल रिकंसिलेशन। सो दिस इज ऑल द कंटेंट विच वी आर गोइंग टू कवर ऑन दिस वन मंथ। ये सारी चीज़ें हम फ्रॉम द बिगिनिंग, राइट, लेआउट से लेकर के बिलिंग तक की जितनी भी प्रोसेस होती है उन सारी चीज़ों को हम पढ़ेंगे, राइट, ओके, ऑलराइट। तो अगर मैं बात करता हूँ BBS की, ठीक है, तो कुछ इस तरीके से हम ये सारी शीट्स, ये सारी ड्राइंग्स यूज कर रहे होंगे बार बेंडिंग शेड्यूल के लिए, ठीक है, इन सारी ड्राइंग्स के हेल्प से हम बार बेंडिंग शेड्यूल को कैलकुलेट करेंगे, राइट। उसके बाद किस तरीके से शॉर्टकट फॉर्मूले बनाने हैं आपको, ठीक है, बार बेंडिंग शेड्यूल को निकालने के लिए भी, जिस तरीके से आपने स्टेयर केस का देखा एस्टिमेशन में, इसके बारे में भी बात करेंगे। लाइक अगर आपको शॉर्टकट फॉर्मूले बनाने हैं तो जस्ट पुट द वैल्यू एंड यू विल गेट द आंसर, दोस काइंड ऑफ थिंग्स, किस तरीके से उन सारी चीज़ों को बनाना है, राइट। आईएस कोड जितने भी हमने बात की उन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। सो दिस इज गोइंग टू बी द एंटायर यू नो टॉपिक्स विच वी आर गोइंग टू कवर इन दिस वन मंथ कोर्स ड्यूरेशन। ऑलराइट, सो दैट्स ऑल फॉर टुडे। Let us quickly look into the chat box and see what are the question we have. Let me go and take from the top. Kab se start hoga? That you'll get, you can connect with the Proteini and they'll tell you from when the course is going to start. Soon, like within a week, we are going to start this, right? So the course will start from 10th of May. All right. So this is going to start from 10th of May. Okay. I think I was audible properly, right? मेरी आवाज नहीं आ रही थी क्या बीच में? आ रही थी सर। ऑलराइट, ऑलराइट, सो guys, this is all like for today's session. If you have any question, you can, I think like they can unmute themselves, right? Yes, sir, they can unmute. All right, so if you guys have any question, we have next 15 minutes and you can ask your question. Yeah. Sir, what is one line brick work, sir? One line brickwork, normally what happen is like you do PCC, right? But agar aap PCC nahi karte ho, right? You can do one line brickwork is also like single line brickwork. Maan lo ki aapne ab aapko ground beam banani thi, uske pehle aap single line brickwork kar dete ho, right? It's just be an alternative of PCC. Aap normally abhi kya karte ho? PCC karte ho. Otherwise aap one line brickwork kar sakte ho taki aap uske upar ground beam banao. That's simply the one line brickwork is. Ek single brick ki aap is tarike se सिंगल ब्रिक वर्क कर दे तो जस्ट दैट्स इट। सर प्लीज एक्सप्लेन अबाउट द क्लासिफिकेशन ऑफ अर्थवर्क, अर्थवर्क इन ऑर्डिनरी सॉइल, अर्थवर्क इन ऑर्डरक, अर्थवर्क इन इन्वॉल्विंग ब्लास्टिंग, कंट्रोल्ड ब्लास्टिंग एंड डिफरेंट टाइप्स ऑफ ब्लास्टिंग
and how that blasting quantity can be calculated through estimate and to be claimed with the client. Could you please? Yeah, but I cannot just give you a detail at this particular time, right? Because we have a limitation of time, and definitely those things will be covered in the detail session. Okay, thank you. All right. And Mr. guys, you can please, yeah? Suryakant Rana and Satish Nadrela, you have raised your hands, you can please speak. Or you can lower your hand if you do not have questions. Sir, I am interested for your course. Sorry? I am interested for your course, sir. There is a registration link for the course in the chat. You can check it. If you still have problems, I'll share a phone number out there. You can call us. Okay, sir. This is regarding excavation. Excavation as per the grid line and provided foundation drawing and all, there are some isolated footings, there are some combined footings. Comparing, instead of go for independent excavation, considering the whole area excavation is more flexible to the contractor, but on the other hand, there is some loss in excavation material which cannot be claimed. Can we take decision like this? Could you please repeat your question? Like, instead of going in like calculating individually, you need to you are just thinking to calculate it like throughout. Yeah. For example, in that given foundation drawing, we came to know there are some isolated footings, combined footings, and a number of combined footings also, but all are very in close proximity. So doing independent excavation for each footing will consume time and will not help workability for the workmen. So considering all these, for the entire length, breadth, and required depth, we going to do excavation, though client will not give payment for that. But it will make flexible for the contractor. Can we choose this kind of decision without asking the contractor, without asking the employer? No, definitely. Whatever the things are being given in the BOQ, right? You have to go as per those things. But depending on the site scenario, right? If as you just mentioned, like, you know, that could be more feasible in case. In your particular case, right? So definitely the person who is representing the client, right? And when they are coming to you at the side, you can just discuss with them. And if they get agreed to that point, then you can, you know, raise your bill according to that, right? So whatever the things will be approved in your measurement sheet when you are doing the work, actually those go for the billing, right? So when you are just taking something different or you are doing something different, you first need to do discussion with your client. Then only you can proceed ahead with that thing. So that thing is like pretty much in practice, like negotiation works there. If you have a good relation with your client, definitely you can just, you know, negotiate and you can get them agreed for that point. Otherwise, they can definitely raise an issue in your measurement. Yeah, thank you for your expert comment. All right, guys. So if like people who are fresher here, we will also share like notes where you'll have basic things also, like just from the beginning, like what could be the shuttering time period, right? Let me just share out the sheet if I can. So you'll get the understanding. In that, you have complete notes for the estimation and also for other things as well, like basic things which are involved. Like what could be the shuttering period and other things which are important from the point of view of your interviews, right? Hello. Yeah. Sir, actually, ab log kya wo roadways or matlab jo structure hai bridge or road isme aapka jo QS ka part hai ye isme cover nahi hai na sir?
नहीं, हम सिर्फ बिल्डिंग पार्ट को कवर करेंगे, बिकॉज जब रोड की बात करते हो आप, ब्रिज की बात करते हो, तो चीजें डिफरेंट हो जाती हैं, राइट? एक ही पर्सन सारी चीजों को एस्टिमेट नहीं करता इन रियल, राइट? सो दोस थिंग्स आर डिफरेंट एंड वी विल बी कवरिंग द बिल्डिंग पार्ट. ओके सर, आपका मतलब इंस्टीट्यूशन ये पार्ट करता है कोई, मतलब और कोई ये? सर, वी हैव अ डेमो सेशन टुमारो, राइट? वी हैव अ डेमो सेशन टुमारो ऑन रोड फॉर द एस्टिमेशन. ओके ओके. Yeah, definitely. Rolling margin is something. जब आप reinforcement, अभी I can just give you a brief about rolling margin. ठीक है, detailed concept I cannot discuss about this in this particular session, right? तो rolling margin क्या होता है कि जब आप procure कर रहे होते हो reinforcement, right? तो आपका जो unit weight होता है वो vary करता है, that deviates, right? और इसके लिए factors है कि किस particular dimension में, किस particular डाया के लिए कितना आपका यू नो परमिसेबल वेरिएशन अलाउड है. तो अगर आपका उससे एक्सीड करता है, राइट, देन डेफिनेटली यू नीड टू टेक अ लुक इनटू दैट. अदरवाइज क्या होगा कि अगर आपका जो जो आपका यूनिट वेट है वो अगर वेरी कर रहा है, तो अल्टीमेटली क्या हो रहा होगा कि लेट सपोज कि आपका जो यूनिट वेट था वो ज्यादा था, है ना? जो आपका यूनिट वेट एक्चुअल में होता है, जैसे आप डी स्क्वायर अपॉन 162 लगाओगे तो जो आपका यूनिट वेट आ रहा है, अब जो आपने परचेज किया, जो आपने प्रोक्योर किया रेइनफोर्समेंट, राइट, उसका यूनिट वेट उससे ज्यादा था और परमिसेबल लिमिट से भी ज्यादा था, राइट? तो क्या होगा कि अल्टीमेटली जो साइट पे आप रिसीव करोगे क्वांटिटी रेइनफोर्समेंट की, वो कम करोगे इन टर्म्स ऑफ लेंथ, क्योंकि आप जब बाय करते हो वो टन्स में बाय करते हो. तो वो आपको लॉस क्यों करेगा कि जब आप बार बेंडिंग शेड्यूल बना रहे हो तो आप लेंथ मेजर कर रहे हो, तो आपने जो लेंथ मेजर की और आपने जो बाय किया वो टन्स में किया, और अल्टीमेटली जब आप आए तो आपको जो क्वांटिटी मिलनी थी इन टर्म्स ऑफ लेंथ वो कम मिली, है ना? तो रेइनफोर्समेंट का जो जो आप रोलिंग मार्जिन बोल रहे हो, ये हम इस चीज को इंश्योर करते हैं विद द हेल्प ऑफ रोलिंग मार्जिन. क्या फैक्टर्स होते हैं, कितना अलाउबल परमिसेबल है, वो सारी चीजें डिटेल में डिस्कस करेंगे. I think missed the part of batching plant concrete production and concrete loss, reconciliation of concrete, theoretical actual. Sir, that part is including in our proposed session. No, we'll not go in that much of detail. Like, we'll not be discussing like in very detail about the reconciliation, because when you are going and when you are starting the things, right, you need to understand what the reconciliation is, right? Here we are trying to make you like, you know, eligible, just you can go and start doing the work, right? So we'll be giving you a brief idea like what is reconciliation, and we'll be doing the reconciliation of as you have seen that we have done the reconciliation of steel. In a similar way, we'll be taking some more examples, right? You have to understand what actually the reconciliation is so that you can go into the site and you can actually start doing the work, right? But that much of detail definitely you'll get to understand when you will do work in real scenario, right? So again, I'll just give you an idea like what reconciliation is, how it works, right, with the help of different materials, how you will derive the reconciliation, how you'll make the reconciliation sheet and all. Okay, why I am writing this, no? See, despite very accurately, precisely defining the concreting area by shuttering, then for example length, breadth by depth, the proposed consuming quantity will be 10 cubic meter, but at the time of pouring it consumed 11.5 cubic meter. Things where went wrong, people asking. So we also wondering how it went wrong. Then few times that concrete is being produced in house, sometimes we are buying concrete from the market. So there is a confusion where things goes wrong. Correct. So that's why when you are doing the procurement, right, you have estimated that this is going to be the shuttering quantity or maybe like for the concrete, right? So when you are actually doing the procurement, you never do the exact procurement. Like you have estimated that this something 500 square meter is required, right? So you will not place an order for the 500 square meter. You will definitely consider the wastage as well. And wo wastage include karne ke baad hi aap usko procure karoge. So this need to be taken care in the initial stage. Okay, thank you. Hope you are getting this, right? Yeah, thank you. All right, guys.
Okay, so let me just quickly share the sheet which I was talking about. Okay, so this is the sheet where you'll get all the basic things like which are important from the point of view of interview, like what is the shuttering time period, what are the clear covers considered, what are the different mixed design ratios, right? Like types of bars, like unit conversion. Okay, what are different types of brickwork, right? Checklist for the shuttering. Okay, and then slowly talking about each and every part, like site cleaning, उसके बारे में different चीजें, right? Excavation, उसके बारे में different चीजें. Sand filling होती है तो कितनी करते हो आप, PCC कितनी होनी चाहिए, PCC RCC में difference क्या होता है. So all these things have been derived here one by one. तो जितनी भी important चीजें हैं estimation point of view से और आपकी interview से related, those has been included on that PDF file. So that also will be shared with you guys in the sessions. And yeah, all this material which you are seeing, jo bhi hum use kar rahe hain Excel file and PPT, you'll definitely get those in the course of that 1 month which we have, right? All right, so that's all. Thank you very much, guys. Any other question from anyone? If not, thank you very much. Goodbye. Yeah, thank you, sir. Thank you, everyone, for joining today. And you have the registration link in the description box also. There's a phone number also mentioned. If you want to join the program, you can please enroll. If you enroll today, you'll be getting 100 rupees cash back by tomorrow afternoon, 12 noon, if you register. And in the same account from which you have paid. So if you still have questions, you can just call us tomorrow in the working time. And if meanwhile, you can also text us on WhatsApp. We'll try to respond, but calls will be accepted tomorrow only. The demo of this today's course might not be available because it's a very detailed program, but the demo is already there. We can always share the previous demo that was shorter, half an hour program, because this 2 hour program is very critical. And I hope you all had a great time with us. We thank you all for joining us today, and we look forward to see you, majority of you, in the long program that we'll be starting from Tuesday. That's a 30-day program. Just giving you an idea that it is a 30-day program happening every day from 9:15 p.m. to 10:15 p.m. for a 1 month entire duration. And daily after live class, you'll be getting a recording. The recording would be available to you at our portal. You'll be having a login ID password, and you can watch it any number of times for the 1 year. So that's how it would be going. And it would be a live class where you can interact as like you have interacted today. You'll have already gotten an idea of how the progress goes ahead. We are free to share with you the reviews of the past enrolled users. Also, you have already got a glimpse of the training program and how the trainer provides you the entire process. Still, if you have questions, feel free to text us, call us at the number shared. Thank you. It's a daily program, only 1 week. One day a week would be an off, generally on Sundays or any other day, but it would be mentioned. But it's a regular program for 30 days. It's a complete, very dedicated 5-in-1 program: billing, estimation, rate analysis, BBS, and layout. 5 things related to buildings. If you're looking for highways and tunnels, tomorrow there is a demo. That's a different program. Same pricing, same topic, but for highways. So we look forward to see you all in the session. If you have some questions, you can always reach back to us. Thank you, everyone. Have a great evening. Good night.